إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين زبان پر ہے ناتِ نبیِ مکرم یہ الفت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے زبان پر ہے ناتِ نبیِ مکرم یہ الفت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے نگاہوں میں ہے بازِ صحبا کا جلوہ نگاہوں میں ہے بازِ صحبا کا جلوہ یہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے ادھر جلوہ فرما ہے صدیقِ اکبر ادھر رونق فروز فاروق اعظم ادھر جلوہ فرما ہے صدیق اکبر ادھر رونق فروز فاروق اعظم درخشاں ہے مہتاب خالق اندر یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے وہ مہر مبین ہے وہ نور یقین ہے وہی حاصل حب دنیا بھی ہے وہ مہر مبین ہے وہ نور یقین ہے وہی حاصل حب دنیا بھی ہے جسے آپ فرما دیں قول و عمل سے وہ سنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے زباں پر ہے نعتِ نبی مکرم یہ الفت نہیں ہے
نفسی نفسی اسے یاد آئے کہ اسلم کسی کی بروز قیامت بجز نفسی نفسی اسے یاد آئے کہ اسلم کسی کی نہ بھولیں گے جس کو نبی مکرم وہ امت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے زباں پر ہے نعتِ نبی مکرم یہ الفت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اسٹیج کے اوپر موجود محترم علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں اور میری پیاری پردہ نشین ماں اور بہن دنیا کا پورا نظام اگر غور کریں آپ تو پوری دنیا کا نظام محبت کی بدولت چلا دنیا سے اگر ہم محبت کو نکال دیں تو دنیا کا نظام ایک منٹ بھی نہیں چلتا آپ غور کیجیے ایک عورت 9 مہینے اپنے پیٹ میں اپنے بچے کو رکھتی ہے اور اپنی جان کو جوکھم میں ڈال کر بچے کو جنم دیتی ہے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عورت کے بدن میں اس کے بچے کی خوراک بنائی وہ اپنی صحت اور تندرستی کی پرواہ نہیں کرتی اپنے بچے کی پرورش کرتی ہے اپنا خون جگر جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دودھ کی شکل میں بچے کی غذا بنائی ہے اسے بچے کو کھلاتی ہے اتنا سب کچھ ایک ماں کرتی ہے کیوں کرتی ہے کہ اسے اپنے بچے سے محبت ایک بات کماتا ہے محنت کرتا ہے مزدوری کرتا ہے خون پسینہ ایک کرتا ہے اور اپنی گاڑی کمائی لا کر اپنی اولاد پر خرچ کر دیتا ہے اسے کھلاتا ہے پلاتا ہے پڑھاتا ہے لکھاتا ہے کیوں اس لیے کہ اسے اپنی اولاد سے محبت ایک بیوی شوہر کے بغیر ایک دن رہنا نہیں چاہتی شوہر پردیش جانے لگے تو بیوی کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں رونے لگتی ہے تڑپنے لگتی ہے کہ بیوی کی آنکھوں میں آنسو کیوں آئے کہ اسے اپنے شوہر سے محبت تو یہ تمام رشتے ناطے یہ اس لیے چل رہے ہیں کیونکہ محبت کی بنیاد پر قائم محبت کو دنیا سے نکال دیا جائے دنیا چل نہیں سکتی میرے پاس مگر ایک محبت ایسی بھی ہے کہ وہ محبت ہماری ایمان کی بنیاد اس محبت کے بغیر ہم لاکھ کلمہ پڑھ لیں ہم دن رات نماز پڑھیں لیکن اگر ہمارے دل اور دماغ میں وہ محبت نہیں ہے تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے اس محبت کا نام ہے محبت رسول رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ ایمان کا ایک حصہ نہیں ہے یہ ایمان کی بنیاد ہے اس کے بغیر ہم ایمان کا تصور نہیں کر سکتے اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فرماتے ہیں لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنے ماں باپ سے زیادہ اپنی اولاد سے زیادہ اور تمام لوگوں سے زیادہ وہ محمد رسول اللہ سے محبت نہ کرے وہ اپنے نبی سے پیار نہ کرے وہ اپنے رسول سے عقیدت نہ رکھے اپنے رسول سے محبت نہ رکھے تمام لوگوں سے زیادہ وہ جب تک اپنے نبی سے محبت نہ کرے اللہ کے پیارے نبی سیدھے سیدھے اس کے ایمان پر سوالیہ نشان لگا دیتے ہیں لا یؤمن احدکم وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا
تمام لوگوں سے تعلق. ایک چیز بچ گئی کہ کیا ہمیں اپنے رسول پاک سے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت ہونی چاہیے؟ قرآن کریم جواب دیتا ہے والنبی اولا بالمومنین من انفسہم. اے ایمان والو تمہارا نبی تو تمہاری جان سے بھی زیادہ تمہیں پیارا ہونا چاہیے. تمہارے نبی کے ساتھ تمہارا جو رشتہ ہے وہ جان سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے. اور بخاری شریف کی آپ وہ حدیث اٹھائیے, اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ, تھوڑا سا اس کو تھوڑا سا اوپر ہو جائے, آپ وہ حدیث اپنے سامنے رکھیے. بخاری شریف کی روایت ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑے, کہتے ہیں اللہ کے پیارے نبی لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. اے اللہ کے پیارے نبی میں دنیا میں سب سے زیادہ اگر کسی سے محبت کرتا ہوں تو آپ سے کرتا ہوں, الا من نفسی, مگر اپنی جان سے بڑھ کر نہیں کرتا. جان سے زیادہ آپ کو نہیں چاہتا, جان کے بعد دوسرا نمبر آپ کا ہے. اپنی جان کے علاوہ میں تمام چیزوں سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا اے عمر حتی اکون احب الیک من نفسی. اے عمر تمہاری محبت اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتی, تو محبت رسول کا حق اس وقت تک ادا نہیں کر سکتے, تمہارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک تم اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے پیار نہ کرو, اپنی جان سے زیادہ تم مجھ سے محبت نہ کرو. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فوراً کہتے ہیں اے اللہ کے نبی اگر ایسی بات ہے میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ آج کے بعد میں اپنی جان سے بڑھ کر آپ سے محبت کرتا ہوں. آپ نے فرمایا الان یا عمر, اے عمر اب جا کر تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے, اب جا کر تمہاری محبت مکمل. تو یہ ہے محبت رسول کہ بچوں سے بڑھ کر, بیوی سے بڑھ کر, ماں باپ سے بڑھ کر, یہاں تک کہ اپنی جان سے بڑھ کر ہمیں اپنے رسول سے پیار کرنا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی محبت اپنے رسول سے کیوں کریں؟ اس لیے میرے پیارے بھائیوں دنیا کا دستور ہے, دنیا کا اصول ہے, قاعدہ ہے, قانون ہے. دنیا میں جب کوئی ہمارے اوپر کوئی احسان کرتا ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں. اور ہمارے پیارے نبی نے تم پر اتنے احسانات کیے کہ ہم بیان بھی نہیں کرتے. آج کے ہمارے اوپر اتنے سارے احسانات ہیں کہ زبان آپ کے احسانات کو بیان کرنے سے تاثیر ہے. اللہ نے فرمایا سورہ توبہ کے اندر لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. اے ایمان والو تم بہت خوش نصیب ہو, بہت خوش قسمت ہو کہ تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک رسول آیا. اللہ نے تم انسان ہو, تم بشر ہو, تمہارے ہی بیچ میں عبد المطلب کے گھر, عبداللہ کے گھر, آمینہ کے بطن سے اپنے آخری رسول کو پیدا فرمایا. اے ایمان والو تمہارے پاس تمہارے ہی اندر سے وہ رسول آئے ہیں عزیز علیہ ما عنتم, جو تم سے اتنی محبت کرتے ہیں, جو تم پر اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. عزیز علیہ ما عنتم, کوئی اتنا پیار تم سے کرتے, اتنی محبت تم سے کرتے ہیں کہ تکلیف تمہیں ہوتی ہے درد میرے نبی کو ہوتا ہے, تکلیف تمہیں ہوتی ہے احساس میرے نبی کو ہوتا ہے. وہ نبی تمہیں کبھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے, وہ تمہیں کبھی پریشانی میں نہیں دیکھ سکتے. اتنی محبت ہے میرے نبی کو اپنی امت کے. اللہ بخاری شریف کی روایت ہے اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں لکل نبی دعوت مستجابہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نبی کو دنیا میں
एक दुआ ऐसी भी जिसके कबूल करने की गारंटी ली। ही अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि हर नबी ने अपनी दुआ को दुनिया ही में मांग लिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी दुआ मांग ली, ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी दुआ मांग ली, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी दुआ मांग ली, लेकिन कुर्बान जाओ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर आप फरमाते हैं, लेकिन मैंने अपनी दुआ को संभाल के रखा है, मैंने अपनी दुआ को बचा कर रखा है, लेकिन मेरे नबी ने अपनी दुआ को बचाया भी तो किसके लिए बचाया? अपने लिए नहीं नहीं, अपने घर वालों के लिए नहीं नहीं, अपनी औलाद के लिए नहीं नहीं, अपने नवासों के लिए नहीं। फरमाया शफाअतन लिउम्मती यौमल क़ियामा, कल कयामत के दिन जब मेरी गुनहगार उम्मत अल्लाह के दरबार में आएगी, मैं अल्लाह के सामने हाथ फैलाऊंगा, अय अल्लाह तूने एक दुआ कबूल करने की गारंटी ली थी, अय अल्लाह आज उस दुआ को इस्तेमाल करने का मौका आ गया है, अय अल्लाह ये मेरी गुनहगार उम्मत है, ये मेरी खताकार उम्मत है, अय अल्लाह ये बहुत गुनहगार लोग है, लेकिन तेरे नबी के कलमा पढ़ने वाले, तेरे नबी से मोहब्बत करने वाले, तेरे नबी का नाम लेने वाले, तेरे नबी के दीन पर चलने वाले हैं, अय अल्लाह कम से कम तो आज अपने नबी की दुआ को कबूल करने, तो अपने नबी की सिफारिश को कबूल फरमाने। इतनी मोहब्बत है अल्लाह के रसूल को अपनी उम्मत। मेरे प्यारे साथियों, पांच टाइम की नमाज आज पढ़ने में जान निकलती है हमारी, लेकिन गौर करो कि पांच के बजाय अगर 50 टाइम की पढ़नी होती तो क्या हाल होता। पांच टाइम में तो ये हाल है कि फजर की नमाज में 70 साल के 60 साल के बूढ़े ही नजर आते हैं, जवानों को तो मोबाइल पर बात करने से ही फुर्सत नहीं। और तो अल्लाह के रसूल से मेराज के मौके पर अल्लाह तबारक व तआला के कलाम करते हैं, सातों आसमानों की सैराब को कराई जाती है, जन्नत और जहन्नम का मंजर आपको दिखाया जाता है, अल्लाह तबारक व तआला बगैर पर्दे के अपने नबी से कलाम करता है, अल्लाह के प्यारे नबी जब वापस आने लगते हैं, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम छठे आसमान पर मिलते हैं, सवाल करते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह बीमा अमरका रब्बुका, आपके परवरदिगार ने आपकी उम्मत को क्या तोहफा दिया है, क्या सौगात दी है, क्या हुक्म दिया है? फरमाया है मूसा अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी उम्मत को 50 टाइम की नमाज दी है। मूसा अलैहिस्सलाम बोले अय मोहम्मद रसूलुल्लाह आप अपने रब के पास वापस जाइए और अपने रब से दुआ कीजिए कि वो कम करे, 50 टाइम की नमाज आपकी उम्मत कभी नहीं पढ़ पाएगी। मैं आपसे पहले दुनिया में नबी बनकर आया हूँ, मैंने बनी इसराइल जैसी कौम को आजमाया है, मोहम्मद रसूलुल्लाह मुझे बहुत तजर्बा है, आपकी उम्मत 50 टाइम की नमाज नहीं पढ़ पाएगी। मेरे प्यारे नबी वापस जाते हैं, दुआ करते हैं, अय अल्लाह अल्लाहुम्मा फक्किबानु उम्मती, अय अल्लाह मेरी उम्मत के बोझ को हल्का कर दे, ये 50 टाइम की नहीं पढ़ पाएगी। बुखारी के अल्फाज है, 5 कम कर दी गई। वापस आए मूसा अलैहिस्सलाम के लिए, बोले कितनी बची? बोले 45। बोले 45 भी नहीं पढ़ पाएगी। अल्लाह के प्यारे नबी फिर गए, 5 और कम हुई, 40 हुई, 35 हुई, होते होते 5 टाइम की नमाज हुई। 5 टाइम की नमाज अल्लाह ने अपने नबी को दी तो साथ में ये भी फरमा दिया, अय मेरे प्यारे नबी आपकी उम्मत को 5 टाइम की नमाज पढ़नी है, लेकिन सवाब 50 का मिलेगा। हमने अपने बंदों के ऊपर आसानी भी कर दी, उनके बोझ को कम भी कर दिया और उनको सवाब भी भरपूर दे दिया। मेरे प्यारे नबी जब वापस आने लगे, मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर वही सवाल किया, बोले 5 बची। बोले अय मोहम्मद रसूलुल्लाह आपकी उम्मत 5 टाइम की नमाज भी नहीं पढ़ पाएगी। अल्लाह क्या तजर्बा था हजरत मूसा, 5 टाइम की नमाज भी नहीं पढ़ पाए। मेरे प्यारे साथियों, मेरे नबी को अगर 50 भी पढ़नी होती तो बड़े आराम से पढ़ते, उन्होंने 50 को 5 में तब्दील करवाया, किसके लिए करवाया? हमारे और आपकी। और तो उस नबी को अपनी उम्मत से कितना प्यार है, वो नबी अपनी उम्मत को कितनी आसानी देना चाहते हैं। मेरे नबी को मिसवाक से बड़ी मोहब्बत है, मिसवाक बहुत पसंद है, अल्लाह के प्यारे नबी
घर पर है तभी मिसवाक साथ लें, सफर में है तभी मिसवाक साथ लें, हर नमाज के और वजू के पहले आप मिसवाक करते हैं। लेकिन आपने अपनी उम्मत की आसानी के लिए फरमाया लौला अनशुका ला उम्मती लअमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्लि सलाह। अगर मेरी उम्मत के लिए परेशानी न होती, अगर मेरी उम्मत को मुश्किल न होती तो मैं हर नमाज के लिए मिसवाक को जरूरी कर देता। लेकिन अगर मैं मिसवाक को जरूरी कर दूंगा तो मेरी उम्मत को प्रॉब्लम होगी, मेरी उम्मत को परेशानी होगी, मेरी उम्मत मुश्किल में पड़ जाएगी। लिहाजा मैं मिसवाक को जरूरी नहीं करता हूँ, मैं मिसवाक को कंपल्सरी नहीं करता हूँ, मैं मिसवाक को लाजमी नहीं करता हूँ। उस रसूल से हम क्यों न मोहब्बत करें? वो नबी जो रात के अंधेरों में अल्लाह के सामने हाथ उठा के दुआएं किया करते थे, आए अल्लाह मूसा अलैहि सलाम ने तो अपनी उम्मत के लिए दुआ कर ली, ईसा अलैहि सलाम ने तो दुआ कर ली, इन तगफिर लहुम फइन्नहुम इबादु इन तुअज्जिबहुम फइन्नहुम इबादु इन तगफिर लहुम फइन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। मूसा ईसा अलैहि सलाम ने अल्लाह से दुआ कर ली कि आए अल्लाह मेरी उम्मत के अंदर मेरी कौम के अंदर जो गुनहगार बंदे हैं वो तेरे ही बंदे हैं, तू अज़ाब दे तो तेरे बंदे हैं, और अगर तू माफ करेगा तो अल्लाह तेरी हुकूमत में कोई कमी आने वाली नहीं है। इब्राहिम अलैहि सलाम ने अपनी उम्मत के लिए दुआ की थी, वमन तबिअनी फइन्नहु मिन्नी वमन आसानी फइन्नका गफूरुर रहीम। आए अल्लाह मेरी उम्मत के अंदर जो मेरी पैरवी करते हैं, जो लोग मेरे रास्ते पर चलते हैं, अरे अल्लाह वो तो मेरे दीन पर चलने वाले हैं, और अरे अल्लाह जो मेरे ना फरमान है जो मेरी बात नहीं मान रहे तो तू तो गफूर रहीम है, तू माफ कर देना। अल्लाह के प्यारे नबी ईसा अलैहि सलाम की दुआ भी पढ़ते हैं, इब्राहिम अलैहि सलाम की दुआ भी पढ़ते हैं, मुस्लिम के अल्फाज है, अल्लाह के नबी हाथ उठा के अपने रब के सामने गिड़गिड़ाते हैं, अल्लाहुम्मा उम्मती अल्लाहुम्मा उम्मती, अरे अल्लाह मेरी उम्मत का क्या होगा, अरे अल्लाह मेरी उम्मत का क्या होगा। अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा, जाओ जरा पूछो मेरे नबी की आंखों में आंसू क्यों हैं, जाओ जरा मेरे नबी से पूछो आला कि अल्लाह को सब मालूम है, लेकिन अल्लाह अपने नबी की जुबान से कहलवाना चाहता है, अरे मोहम्मद रसूलुल्लाह क्या बात है तुम्हारी आंखों में आंसू क्यों है, रो क्यों रहे हो? अल्लाह के प्यारे नबी कहते हैं मैं इसलिए रो रहा हूँ, मैं रो रहा हूँ अपनी उम्मत के लिए कि कल कयामत के दिन मेरी उम्मत का क्या होगा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है ऐ जिब्रील जाओ मेरे नबी से कह दो इन्ना सरूरीका फी उम्मतिका वला नफूका, हम आपकी उम्मत के बारे में आपको खुश कर देंगे, आपकी उम्मत के बारे में आपको चिंता करने की परेशान होने की जरूरत नहीं। इसीलिए शायर कहता है सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था, सलाम उस पर जो फर्शे खाक पर जाड़े में सोता था, सलाम उस पर के टूटा भोरिया जिसका बिछौना था, सलाम उस पर के जिसके घर में चांदी थी न सोना था। मेरे प्यारे भाइयों उस नबी पाक से मोहब्बत करते हैं इसलिए कि उस नबी को हमसे इंतहा मोहब्बत है, उस नबी ने अपनी उम्मत के लिए बहुत कुछ किया है, और उस नबी से हमें इसलिए भी मोहब्बत है कि हम अल्लाह तबारक व तआला के उस मोहब्बत के बगैर कामयाब भी नहीं हो सकते। बुखारी शरीफ की वो हदीस उठाई अल्लाह के रसूल के पास एक सहाबी आते हैं, सवाल करते हैं अल्लाह के नबी कयामत कब आएगी, आपने जवाब नहीं दिया, आपने उल्टे सहाबी से सवाल किया माजा आदत तलहा, तुम सवाल कर रहे हो कि कयामत कब आएगी, तुम बताओ कि तुमने कयामत की तैयारी क्या की है। ये जान लेना कोई अहम बात नहीं कि कयामत कब आएगी, अहम बात ये है कि कयामत की तैयारी क्या की है आप। नबी अकरम ने पूछा मेरे प्यारे सहाबी तुम बताओ तुमने कयामत की तैयारी क्या की है, अब सहाबी का जवाब सुनो मेरे प्यारे भाइयों, सहाबी का जवाब सुनो बुखारी के अल्फाज है ऐसे मा आदत तो लहा विषय कबीर,
اے اللہ کے نبی میرے نام اعمال میں قیامت کی بہت زیادہ تیاری تو نہیں ہے, میں بہت متقی اور پرہیزگار تو نہیں ہوں, میں فرائض کی پابندی کرتا ہوں, میرے نام اعمال میں بہت زیادہ نفل روزے نہیں ہیں, نفل نمازیں نہیں ہیں, نفل عبادتیں نہیں ہیں, اے اللہ کے نبی میں بہت زیادہ نیک عمل کرنے والا تو نہیں ہوں, ولکنی احب اللہ ورسولہ, لیکن ہاں میرے دل میں اللہ کی محبت موجود ہے اور اللہ کے رسول کی محبت موجود ہے. نبی اکرم نے فرمایا, حضرت انس روایت کر رہے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انت مع من احببت, او میرے پیارے صحابی, جب تم اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہو, جب تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, تم جس سے محبت کرتے ہو کل جنت میں بھی تم اسی کے ساتھ رہو گے, کل قیامت کے دن تم اسی کے ساتھ رہو گے, تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے نوجوان اپنا جائزہ لے, آپ کس سے محبت کرتے, کس کس کو ہم نے اپنا آئیڈیل مانا ہے, کس کی ہم جو ہے ہیئر اسٹائل کو اپناتے ہیں, کس کے جیسا کپڑا اور ڈریس اور فیشن ہم استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اپنا اپنا سب لوگ جائزہ لے لے, جو جس سے محبت کرے گا کل قیامت سے تم اسی کے ساتھ آئے. ایک اور حدیث اپنے سامنے رکھی, موجب طبرانی کی روایت ہے, علامہ ابن کثیر نے کثیر ابن کثیر کے اندر بھی نقل کیا ہے, اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آپ نے, اور ذرا محبت تو دیکھو کیا محبت کرتے ہیں اپنے نبی, صحابی آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی میں آپ سے بے انتہا پیار کرتا ہوں, بے انتہا محبت کرتا ہوں, اے اللہ کے رسول میں اپنے ماں باپ سے زیادہ, اپنی اولاد سے زیادہ اور تمام لوگوں سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں, اتنی محبت کرتا ہوں, اے اللہ کے نبی کہ مجھے جب بھی آپ کی یاد آتی ہے میں دوڑا دوڑا آپ کے پاس چلا آتا ہوں, حتی انظر کا, یہاں تک کہ آپ کا دیدار کر لیتا ہوں, آپ کو دیکھ لیتا ہوں, اے اللہ کے نبی جب آپ کا دیدار کر لیتا ہوں, جب آپ کو دیکھ لیتا ہوں میرے دل کو چین مل جاتا ہے, میرے دل کو قرار مل جاتا ہے, میری بے چینی دور ہو جاتی ہے, لیکن اے اللہ کے نبی میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ ایک دن ایسا بھی آئے گا جب میں مر جاؤں گا, میرا انتقال ہو جائے گا, آپ کی دنیا سے تشریف لے جائیں گے, اے اللہ کے نبی میں تو ایک عام آدمی ہوں, اگر میں جنت میں چلا بھی گیا تو آپ تو نبی ہیں اور نبیوں کے بھی امام ہیں, اے اللہ کے نبی میں جنت میں اگر چلا بھی گیا تو جنت میں میں آپ کو کیسے دیکھوں گا, کیسے کی بات کروں گا. محبت کی انتہا دے کہ دنیا تو دنیا, فکر ہے کہ جنت میں اپنے رسول کا دیدار کیسے کریں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا, اس لیے آپ نے جواب نہیں دیا کیونکہ ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو جواب بتایا نہیں گیا تھا, میرے نبی اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں بولتے تھے, وما ينطق عن الهوى, میرا نبی اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں بولتا ہے, ان هو الا وحی یوحى, میرے نبی کی زبان سے وہی نکلتا ہے, وہ اللہ تبارک بتالا وہی کے ذریعے نازل فرماتا ہے. نبی اکرم نے کوئی جواب نہیں دیا. تھوڑی دیر کے بعد سورہ نساء کی آیت نازل ہوتی ہے, جبریل علیہ السلام سورہ نساء کی آیت لے کر اترتے ہیں, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. اللہ نے قرآن کی آیت نازل کر کے صحابی کے سوال کا جواب دے دیا کہ اگر تم جنت میں رسول کے ساتھ رہنا چاہتے ہو تو رسول کی اطاعت کرو, رسول اکرم کی اتباع کرو, رسول اکرم کے نقشے پر. تو یہ ہے محبت رسول, اس پر آپ بہت کچھ تقریر سنتے ہیں, لیکن آج مجھے کچھ اور آپ کے سامنے بیان کرنا ہے. محبت رسول کا دعویٰ تو ہر مسلمان کو ہے, اور کم یا زیادہ سب کو ہے محبت اپنے رسول سے, لیکن اس محبت کا تقاضا کیا ہے,
مثال کے طور پر ہم اپنی ماں سے محبت کرتے ہیں، ہم اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں، ہم اپنی بیوی سے محبت کرتے ہیں، تو ہر محبت کے کچھ تقاضے ہیں اور الگ الگ تقاضے ہیں۔ ماں سے محبت کا انداز الگ ہے، بیوی سے محبت کا انداز الگ ہے، اولاد سے محبت کا انداز الگ ہے۔ محبت رسول کا جب ہم نام لیتے ہیں تو سب سے پہلا سوال یہ پیدا ہوا کہ محبت رسول کا تقاضا کیا ہے؟ آج ہم اس پر تھوڑی دیر آپ کے سامنے ان شاء اللہ گفتگو کریں۔ محبت رسول کا پہلا تقاضا قرآن مجید کے اندر سورۃ توبہ کی آیت نمبر 24 آیت نمبر 24 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے محبت رسول کا پہلا تقاضا بیان کیا ہے۔ پہلا تقاضا بڑے غور سے سنیے گا، محبت رسول کا پہلا تقاضا ہے سورۃ توبہ کی آیت نمبر 24۔ اے میرے پیارے نبیاں اعلان کر دیجیے، اے نبی اکرم کا کلمہ پڑھنے والو، اے محمد رسول اللہ سے محبت کا دعویٰ کرنے والو، اللہ تبارک و تعالیٰ محبت رسول کی تمہیں کسوٹی بتا رہا ہے۔ قل ان کان آباؤکم وابناؤکم، اے نبیاں اعلان کر دیجیے کہ اے ایمان والو، اگر تم اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہو، اگر تم اپنی اولاد سے محبت کرتے ہو، وَإِخْوَانُكُمْ اگر تم اپنے بھائیوں سے محبت کرتے ہو، وَأَزْوَاجُكُمْ اگر تم اپنے بیوی بچوں سے محبت کرتے ہو، وَعَشِيرَتُكُمْ اگر تم اپنے خاندان سے، اپنی برادری سے، اپنے قبیلے سے محبت کرتے ہو، وَأَمْوَالٌ لِتَرَبُّوهَا اور وہ مال، وہ پیسہ، وہ روپیہ، وہ دولت جو تم محنت سے کماتے ہو، اگر تم اپنے مال اور دولت سے محبت کرتے ہو، وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا اور وہ بزنس کرنے والوں، ویاپار کرنے والوں، تجارت کرنے والوں، اگر تم اپنے کاروبار اور تجارت سے محبت کرتے ہو، اس تجارت کے بارے میں ہمیشہ تم کو یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں میری تجارت میں گھاٹا نہ ہو جائے، اگر تم اپنی تجارت سے محبت کرتے ہو، وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا اور اے ایمان والو، اگر تم اپنے گھر سے محبت کرتے ہو۔ کتنی چیزیں ہو گئی جناب نے، اگر اپنے باپ سے محبت کرتے، اگر اپنی اولاد سے محبت کرتے، اگر اپنے بھائی سے محبت کرتے، اگر اپنی بیوی سے محبت کرتے، اگر اپنے خاندان سے محبت کرتے، اگر اپنے مال سے، اگر اپنی تجارت سے، اگر اپنے گھر والوں، آٹھ چیزوں کا نام لیا ہے۔ آٹھ چیزوں کا نام لینے کے بعد کیا فرما رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، ذرا اس کو سنیے میرے پیارے بھائیوں۔ فرمایا اگر ان آٹھ چیزوں کے اندر کسی ایک چیز کی محبت، آٹھ چیزیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر بیان فرمائی ہے، اگر ان آٹھ چیزوں میں سے کسی بھی چیز کی محبت تمہارے دل کے اندر اللہ کی محبت سے زیادہ ہو جائے، رسول کی محبت سے زیادہ ہو جائے، اور اللہ کی راہ میں جہاد سے زیادہ ہو جائے، پر طرف بٹو تو تم اللہ کے عذاب کا انتظار کرو۔ پتہ یہ چلا اولاد سے محبت ہونی چاہیے، مگر اتنی بھی نہیں ہونی چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ٹوٹ جائے۔ ماں باپ سے محبت ہونی چاہیے، مگر اتنی بھی نہیں ہونی چاہیے کہ اللہ سے بڑھ کر ہو جائے، رسول سے بڑھ کر ہو جائے۔ مال سے پیار ہونا چاہیے، مگر اتنا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ ہو جائے۔ اللہ نے فرمایا اگر ان آٹھ چیزوں میں سے کسی بھی چیز کی محبت اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ ہے تو اللہ کے عذاب کا انتظار کرو۔ یہ کسوٹی ہے محبت رسول۔ سارے کرام کو دیکھیے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصبہ بدر میں مسلمانوں کی طرف سے لڑ رہے ہیں، ان کا بیٹا کافروں کی طرف سے لڑ رہا ہے، باپ مسلمان ہے، بیٹا کافر ہے، باپ اسلام کے لیے لڑ رہا ہے، بیٹا اسلام کے خلاف لڑ رہا ہے،
बाद में जब उनका बेटा इस्लाम ले आता है, ईमान ले आता है, तो बेटा एक अपने बाप से कहने लगता है, अरे अब्बा जान आपको बद्र की लड़ाई याद है, आपको बद्र का मैदान याद है? कहा कि हाँ याद है। कहा अब्बा जान उस वक्त आप मुसलमान से इस्लाम के लिए लड़ रहे थे और मैं इस्लाम के खिलाफ लड़ रहा था। अरे अब्बा जान कई बार ऐसा हुआ कि आपकी गर्दन मेरी तलवार के नीचे आ गई, कई बार ऐसा हुआ कि आप मेरे हाथों कतल होने वाले थे, लेकिन अब्बा जान चूंकि मैं एक बेटा था, बाप की मोहब्बत मेरे दिल में आ गई, मैंने अपने बाप के ऊपर हमला करना मुनासिब नहीं समझा। अबू बकर सिद्दीक जवाब देते हैं, ओ मेरे प्यारे बेटे, तू तेरी तलवार के नीचे मेरी गर्दन आई तो तूने ये सोच कर छोड़ दिया कि मैं तेरा बाप हूँ। ऐ मेरे प्यारे बेटे, अल्लाह की कसम अगर एक बार भी तेरी गर्दन मेरी तलवार के नीचे आ जाती तो तेरा बाप ये सोच कर तुझे न छोड़ता कि तू मेरा बेटा है, बल्कि ये सोच कर तुझे कतल कर देता कि तू इस्लाम के खिलाफ अपने बाप के नहीं बल्कि इस्लाम के खिलाफ लड़ रहा है। तू मेरे रसूल का दुश्मन है, मेरे नबी का दुश्मन है। अरे मेरे बेटे, बाप की मोहब्बत इस्लाम के रास्ते में रुकावट न बनती। ये है मोहब्बत रसूल। औलाद से मोहब्बत है मगर इतनी नहीं है कि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत का मामला आ जाए और बाप की और बेटे की मोहब्बत को कुर्बान न किया। और आगे बढ़िए, अब्दुल्लाह बिन उबई का नाम किसने नहीं सुना है? मुनाफिकों का सरदार है, इस्लाम का बहुत बड़ा दुश्मन। ये वही आदमी था जिसने अल्लाह के प्यारे नबी के बारे में बदजुबानी की थी और गलत अल्फाज इस्तेमाल किए थे और अल्लाह के नबी के बारे में इतना गंदा जुमला इस्तेमाल किया था कि कुरान हकीम ने कयामत तक के लिए उसके उस जुमले को नकल कर दिया है। लयुखरिजन्नल अअज्ज मिनहल अजल, ये मुनाफिकों का सरदार था। ये कहता था कि मदीना पहुँचने के बाद इज्जत वाला जिल्लत वाले को निकाल देगा, यानी नऊज़ु बिल्लाह ये अपने आप को इज्जत वाला कहा करता था और मेरे प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिल्लत वाला कहता था। जब अब्दुल्लाह बिन उबई ने ये जुमला अल्लाह के नबी के बारे में इस्तेमाल किया तो उसका अपना सगा बेटा, उसका नाम भी अब्दुल्लाह था, अब्दुल्लाह बिन उबई, अब्दुल्लाह बिन उबई का लड़का अब्दुल्लाह, ये सच्चा पक्का मुसलमान और अल्लाह के रसूल के साथी थे। ये मदीना के दरवाजे पर तलवार लेकर खड़े हो जाते हैं। जब अब्दुल्लाह बिन उबई आता है, उनका बेटा तलवार उसकी गर्दन पर रख देता है और कहता है, ओ मेरे बाप, तूने मेरे नबी के बारे में बदजुबानी की है, तूने मेरे नबी को बुरा बना कहा है और जब तक तेरे मेरे नबी तेरे बारे में इजाजत नहीं देगी, अब मैं तुझे मदीने में जाने की इजाजत नहीं दूंगा, मैं तुझे मदीने में उस वक्त तक जाने नहीं दूंगा जब तक मेरे नबी तेरे बारे में इजाजत नहीं देंगे। ये है मेरे नबी की मेरे प्यारे साथियों, गौर कीजिए सहाबे किराम ने मोहब्बत रसूल की कसौटी पर कैसे खड़े उतर करके दिखाया। इसीलिए सहाबे किराम की तारीफ तो कुरान करता ही है। अगर हमारे गैर मुस्लिम भाई हमारी बात सुन रहे हैं, अगर मेरी आवाज उनके कानों तक पहुंच रही है, तो मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि मेरे रसूल और मेरे रसूल के सहाबा का जिक्र तो आपकी किताबों के अंदर भी आया है। आपके मजहब की किताबें भी ये बताती हैं कि मेरे नबी के सहाबा का मकाम और मर्तबा क्या होगा और वो अपने नबी से कितना प्यार करने वाले, कितनी मोहब्बत करने वाले होंगे। हिंदू मजहब की मशहूर किताब अथर्ववेद उठाइए, अथर्ववेद का 27वां अध्याय और 120 नंबर का ये चैप्टर आप देखिए और उसका मंत्र नंबर 1, 2, 3 देखिए। हिंदू मजहब की किताब नबी अकरम का जिक्र किस तरीके से कर रही है, इदं जनाओ कश्रुत नराशं सहित भविष्यते कश्चिन सहस्रा नवतिं च कौरं आरुषमेषु सद्महे उष्ट्रायस्त प्रवाहरो वधूमन्तो दीर्घश वर्तमारतस्य निजीर जिवै समा उपस्थिता एष ईशाय मां महेश तं निष्ठां दशस्रजा त्रीडीशतां गर्वतां सहस्रादश गुणा। अथर्ववेद की ये मंत्र है। मैं समझता हूँ कि दुनिया की किसी मजहबी किताब में इतना खुलकर नबी अकरम का जिक्र नहीं किया। इदं जना, ऐ लोगो, उपश्रुता गौर से सुनो,
नराशंका, एक ऐसा इंसान दुनिया में जन्म लेने वाला है जिसकी बहुत ज्यादा प्रशंसा की जाएगी, उसका नाम ही ऐसा होगा कि नाम लेते ही दुश्मन को भी तारीफ करनी पड़ेगी। अल्लाह ने अपने नबी का नाम कितना प्यारा रखा कि मेरे नबी का दुश्मन भी मेरे नबी का नाम लेकर को मोहम्मद कहना पड़ेगा, और मोहम्मद का मतलब ही होता है जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ की गई हो अल्लाह के बाद। हिंदू मजहब की किताब कह रही है कि अये लोगों को और से सुनो, नराशंक दुनिया में आने वाले हैं, ऐसे इंसान दुनिया में आने वाले हैं जिनकी बहुत ज्यादा प्रशंसा की जाएगी इस विषय से, और उनकी बहुत ज्यादा स्तुति होगी, बहुत ज्यादा उनका नाम लिया जाएगा। कुरान हकीम भी यही बात कहता है, अलम नशरह लक सदरक व वज़अना अनका बिज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ा ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक। ऐ नबी पाक, हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया है, हमने आपके जिक्र को ऊंचा कर दिया है। आज पूरी दुनिया के चप्पे चप्पे में जहाँ पर भी मुसलमान रहते हैं वहाँ मस्जिद आपको जरूर मिलेगी, और जहाँ मस्जिद होगी मस्जिद के मीनारों से अजान भी होगी, और अजान में जहाँ अल्लाहु अकबर कहकर अल्लाह की बड़ाई बयान की जाएगी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहकर अल्लाह की तौहीद की गवाही दी जाएगी, वहीं पर अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह ये कहकर मेरे नबी की रिसालत का ऐलान भी किया जाएगा। सोनू निगम जैसा आदमी जो कमाई खाता है गाने बजाने, जिसके फिल्मी गाने सड़कों पर बजते हैं और पूरी दुनिया को सुनना पड़ता है, ऐसा आदमी कहता है फजर की अजान सुनकर मुझे उठना पड़ता है, जब मैं मुसलमान नहीं हूँ तो मुझे अजान सुनकर क्यों उठना पड़ता है, ये तो गुंडागर्दी। सोनू निगम साहब, अगर आपको अजान की आवाज से तकलीफ हो रही है तो फिर आपको तो किसी और दुनिया में चले जाना चाहिए, इसलिए कि इंसानों की बस्ती में तो बहुत सारी चीजों की आवाज को न चाहते हुए भी सुनना पड़ता है। आपका मकान रेलवे स्टेशन के करीब है, रेलवे की ट्रेनें चल रही हैं, ट्रेनों की आवाज आ रही है, आप कभी भी ये नहीं कह सकते कि जब मैं ट्रेन में सफर नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने घर में आराम कर रहा हूँ, तो ट्रेन की आवाज मेरे कानों में क्यों आ रही है। आपका मकान अगर एयरपोर्ट के करीब में और हवाई जहाज की ओरने की आवाज आपके कानों में आ रही है, तो आप ये नहीं कह सकते कि जनाब जब मैं हवाई जहाज की सैर नहीं कर रहा हूँ तो हवाई जहाज की आवाज मुझे क्यों सुनाई जा रही है। मेरे प्यारे भाइयों, सोनू निगम का मकसद सिर्फ इतना था कि उसको पब्लिसिटी मिल जाए, उसे शोहरत मिल जाए। आज की दुनिया में शोहरत पाने का ये सस्ता तरीका है कि इस्लाम के बारे में कुछ गंदा कमेंट कर दो, मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में कुछ गलत बोल दो, कुरान के बारे में कुछ गलत बोल दो, मीडिया में ऑटोमेटिक आप छा जाओगे और दूसरों से ज्यादा कुछ मुसलमान आपको ऊंचा उठा देंगे, मुसलमान आपका इतना नाम लेंगे कि जो आपको नहीं जानता तो वो भी जान जाए। ये कोई अकलमंदी है? ये कोई अकलमंदी नहीं है कि आपके नबी के खिलाफ कुछ कहा जाए तो आप मोबाइल पर सबको भेजें कि देखो मेरे नबी को बुरा भला कहा गया, ये कोई अकलमंदी नहीं है मेरे साथ। अकलमंदी ये है कि आप कानून का सहारा लें कि जिसने मेरे नबी को बुरा भला कहा है, आप हिंदुस्तान में रहते हैं यहाँ का कानून किसी को इजाजत नहीं देता कि किसी के मजहब के बारे में गलत कमेंट किया जाए। किसी ने अगर अभी कल एक साहब ने मुझे सिद्धार्थ नगर में मैं था वहाँ एक साहब ने मुझे मोबाइल के ऊपर एक तस्वीर दिखाई, खाने काबा की तस्वीर बनी है और उसके ऊपर हनुमान जी खड़े हुए हैं और नऊज़ु बिल्लाह हनुमान जी का पैर नऊज़ु बिल्लाह खाने काबा के। जाहिर सी बात है कि एक मुसलमान तो ये तस्वीर देखकर उसका दिमाग खराब हो जाएगा, उसका खून खोल उठेगा, मगर अफसोस की बात यह है कि तस्वीर इस तरीके की बनाना मेरे भाइयों कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। आज कंप्यूटर का दौर है, कोई भी बनाकर इस तरीके से दंगा और फसाद भड़का सकता है। और अफसोस की बात यह है कि तस्वीर जिस आदमी ने व्हाट्सएप के ऊपर भेजी थी नीचे लिखा हुआ था कि अगर मोमिन हो तो इसको दूसरे ग्रुप में भेजो ताकि लोगों को पता चले कि हमारे खाने का बटी पे हो, दूसरों से ज्यादा तो आप करें। अगर ऐसा
ऐसी तकरीर अगर किसी ने भेजी थी तो आपको चाहिए था या पुलिस के पास जाते, आप एफ आई आर करवाते, आप कहते पुलिस से कि ये हमारे इस्लाम के खिलाफ और हमारे खाने काबा के खिलाफ ये फोटो बनाया गया है, आप इसके बारे में पता कीजिए किसके मोबाइल से ये आया है और उसके तहकीक को अरेस्ट कीजिए। बाकायदा यहाँ कानून बना है, मगर हम क्या करते हैं, नहीं साहब हमने आपको भेजा, आपने उसको भेजा, उसने उसको भेजा, पूरे हिंदुस्तान में हमने फैला दिया किसी को हमारे नबी की तौहीन की। मेरे साथियों, ये कोई अकलमंदी नहीं है। अजान के ऊपर सोनू निगम ने कमेंट किया, पूरी दुनिया में फैल गया, मगर सोनू निगम को कोई बता दे कि सोनू साहब आपके मजहब की किताब अथर्ववेद ये बता रही है कि दुनिया में बहुत सारे नबी आए, बहुत सारे रसूल आए, लेकिन अल्लाह के आखिरी नबी जिनका नाम नराज यानी मोहम्मद होगा उनकी बहुत ज्यादा स्तुति की जाएगी। अजान जब तक दुनिया में दी जाएगी, और आज तो साइंस से साबित हो चुका है कि दुनिया में कहीं पर भी ऐसा कोई टाइम नहीं है कि अजान न हो रही हो। अल्लाह ताला ने अजान की ऐसी टाइमिंग बनाई है कि हर मिनट और हर सेकंड दुनिया में कहीं न कहीं अजान हो रही है, और जहाँ पर भी अजान हो रही है वहाँ अल्लाह अकबर के साथ साथ और अशरफ ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ साथ अशरफ अशरफ मोहम्मद रसूलुल्लाह की आवाज भी बुलंद हो रही है। तो नराखंड का बहुत ज्यादा नाम लिया जाए। आगे क्या कहा गया, पश्चिम सहस्त्रानवतिम च कौरम आरुषमेषु तद्रहे। हम अपने आखिरी नबी को, अपने आखिरी रसूल को 90,000 दुश्मनों के बीच में से बचा लेंगे। याद कीजिए मेरे प्यारे भाइयों, जब अल्लाह के नबी मक्का छोड़कर मदीना जा रहे हैं, आपके खिलाफ मक्का वाले क्या क्या प्लानिंग कर रहे हैं, आपकी अपन मर्डर करने की, आपकी हत्या करने की प्लानिंग की जा रही है, आपको जिंदा या मुर्दा पकड़ने पर 100 गुटों का इनाम रखा गया है, लेकिन अल्लाह ने अपने नबी की कैसे हिफाजत फरमाई, वयम कुरून वयम कुरुल्लाकिन। और दुनिया वालों, तुम अपनी चाल चलते रहो, तुम अपनी प्लानिंग करते रहो, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के फैसले के आगे तुम्हारी कोई चाल नहीं चल सकती। सारे तौर में अल्लाह के प्यारे नबी अबू बकर सिद्दीक के साथ है, और सारे तौर के बिल्कुल करीब दुश्मन पहुंच जाता है। अल्लाह ने मकड़ियों को भेज दिया, मकड़ियों ने जाले बुन दिए, अल्लाह ने परिंदों को भेज दिया, परिंदों ने वहाँ पर अंडे दे दिए, दुश्मन करीब पहुँच कर भी मेरे नबी पर एहसास नहीं कर पाया। हिंदू मजहब की किताब बता रही है मक्के के 90,000 लोगों से अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी की रक्षा करेगा, हिफाजत करेगा। और आगे बढ़िए, मेराज का भी जिक्र किया गया है, कहा उसका यश्का प्रवाहड़ो, आखिरी नबी ऊँट की सवारी करेंगे, यानी वो ऐसे दौर में आएंगे जब ऊँट की सवारी होगी, वैसे मकाम पर आएंगे जहाँ ऊँट की सवारी होगी। उसका यश्का प्रवाहड़ो वधु मंतो दृष्टा वर्षमा रथस्य निजी दते दिवैषमाणौ पत्रिशः। और वो बुराग नाम की एक सवारी पर सवार किए जाएंगे, उनकी सवारी का मकाम इतना ऊंचा होगा कि बड़े बड़े फरिश्ते भी उनकी सवारी देखकर अपनी आंखें झुका लें। अब सहाबा का जिक्र सुनिए, एष ईशा या मां महेश तम निष्कान। अल्लाह ईश्वर अपने आखिरी नबी को जिनका नाम मामा होगा, यहाँ पर अल्लाह के नबी का नाम मामह बताया गया है, कहीं पर मोहम्मद बताया गया है, कहीं पर महामद बताया गया है, कहीं पर अहमद बताया गया है। मेरे प्यारे हिंदू भाइयों, अगर आप अपने मजहब की किताबों का कायदे से मुताला कर लें, तो आपको मानना पड़ेगा कि आपके मजहब में जिसको कल्कि अवतार का नाम दिया गया है, जिसको अंतिम ऋषि आखिरी नबी आखिरी रसूल कहा गया है, वो कोई और नहीं हो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या कहा, ईश्वर अपने आखिरी नबी को 100 सोने के सिक्के देगा। अब आप कहेंगे मौली साहब, 100 सोने के सिक्के कहाँ हमारे नबी को दिए गए,
हमारे नबी ने तो बड़ी गरीबी की जिंदगी गुजारी है, बड़ी मुखलिसी की जिंदगी गुजारी है, अल्लाह के नबी ने तो खजूर की मामूली चटाई पर लेट कर अपना जीवन यापन किया है। आपके घर में दो दो महीने तक अनाज का अनाज नहीं होता था। हजरत आयशा कहती है खजूर खाकर और पानी पीकर दो दो महीने तक अल्लाह के नबी का पूरा परिवार जिंदगी गुजारा करता था। अल्लाह के रसूल ने तो बड़ी परेशानी की जिंदगी गुजारी है, बड़ी गुर्बत की हालात देखे हैं। लेकिन यहाँ तो हिंदू मजहब की किताब बता रही है कि 100 सोने के सिक्के देगा। यहाँ 100 सोने के सिक्के का मतलब सोने के सिक्के नहीं है, बल्कि यहाँ पर इशारे की भाषा, इशारे की जुबान इस्तेमाल की गई है। और 100 सोने के सिक्कों का मतलब ये है कि अल्लाह ताला अपने आखिरी नबी को सोने के सिक्कों से भी ज्यादा कीमती 100 सहाबा देगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मस्जिद नबवी के अंदर तकरीबन 100 सहाबे किराम रहा करते थे। वो बेचारे इंतहाई गरीब थे, उनके पास ढंग के कपड़े पहनने को नहीं थे। उनका खाना मदीना के सहाबा के घरों से आया करता था। वो अल्लाह के रसूल के पास जीत की तालीम हासिल किया करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने उनको सोने के सिक्के से भी ज्यादा कीमती बनाया था। उन्हीं के बारे में हिंदू मजहब की किताब बता रही है कि अल्लाह ताला अपने आखिरी नबी को 100 सोने के सिक्के देगा। और आगे क्या कहा, दशस्त्र जहां अल्लाह अपने आखिरी नबी को 10 हार देगा। हार जो हमारी माए बहने अपने गले में पहनती है, जिसको अंग्रेजी में नेकलेस कहा जाता है, उनको हार और जेवरात से बड़ी मोहब्बत होती है। मेरी प्यारी माओ बहनों, मेरे नबी को भी अल्लाह ताला ने 10 हार दिए थे। हार का मतलब ये है कि अल्लाह ताला अपने आखिरी नबी को 10 ऐसे सहाबा देगा जो हार की तरह मेरे नबी के साथ साथ रहेंगे। 10 सहाबा देगा। कौन है 10 सहाबा? शायद किसी को नाम भी न याद। अल्लाह के प्यारे नबी के 10 सहाबा ऐसे थे जिनको अल्लाह के नबी ने नाम लेकर दुनिया में जन्नती कहा था। हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली, हजरत तलहा, हजरत जुबैर, हजरत साद बिन अबी वक्कास, हजरत सईद बिन ज़ैद, हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ और हजरत अबू उबैदा बिन जर्रा। ये टोटल 10 सहाबा किराम है जिनका नाम लेकर अल्लाह के रसूल ने जन्नत की बशारत दी थी, जिनको हम अशरे मशरा के नाम से जानते हैं। इनको हिंदू मजहब की किताब में कहा जा रहा है कि अल्लाह ताला अपने आखिरी नबी को 10 हार देगा, क्योंकि ये 10 सहाबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हार कहा करते थे। हर हाल में आपका साथ दिया। त्रीड़ी शतान यल बतान, और अल्लाह ताला अपने आखिरी नबी को 300 अरबी घोड़े देगा। बड़ी अजीब बात है मेरे भाइयों, दिल्ली के अंदर एक पंडित जी रहते हैं, उनका नाम है पंडित महेंद्र पाल। अगर आप इंटरनेट पर यूट्यूब पर उनका नाम डालेंगे तो उनके बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे। पंडित जी का ये कहना है कि हमारे मजहब की किताब में मोहम्मद साहब का नाम नहीं आया। पंडित जी का कहना है कि मुसलमान झूठ बोलते, हमारी किताबों में किसी और के बारे में आया है। कल की अवतार कोई और होंगे, वो मोहम्मद साहब नहीं है। ये कौन कह रहा है? पंडित महेंद्र पाल। अगर पंडित जी हमारे सामने आए तो उनसे सवाल करना चाहेंगे। पंडित जी, आपका ये कहना है कि आखिरी नबी भारत में अयोध्या की सरजमीन पर आएंगे, वो बिचड़ू यश नाम के ब्राह्मण के घर में जन्म लेंगे और वो कलयुग में आएंगे, यानी कई हजार साल के बाद आएंगे। पंडित जी, हम आपसे एक सवाल करना चाहते हैं कि आज हमारे प्रधानमंत्री हो या कोई दुनिया का कोई भी बड़ा से बड़ा नेता और लीडर हो, एक नेता और लीडर और मिनिस्टर भी आज हमारी जहाज से सफर कर रहा है, अगर आज के दौर में, और आपका तो ये कहना है कि आज से कई हजार साल के बाद अल्लाह का आखिरी नबी आएगा, तो मुझे ये बताइए पंडित जी कि जिस दौर में लोग हवाई जहाज से सफर कर रहे हैं और आज से हजार साल के बाद न जाने दुनिया कितनी तरक्की कर जाएगी, उस वक्त अगर अल्लाह का आखिरी नबी दुनिया में ऊंट की सवारी करेगा तो बताइए क्या दुनिया मजाक नहीं उड़ाए? ये तो आपके मजहब की किताब बता रही है कि वो ऊंट की सवारी करेगा,
पता ये चला कि वो नबी उस जमाने में आएगा जिस जमाने में हवाई जहाज का सफर नहीं होगा, जिस जमाने में लोग ऊंट का सफर करेंगे। और ऊंट का लफ्ज ये बता रहा है कि अल्लाह का आखिरी नबी रेगिस्तानी इलाके में आएगा, अयोध्या के अंदर। अयोध्या को आपके यहाँ से करीब है, मैं समझता हूँ अयोध्या के अंदर कहीं कोई रेगिस्तान नहीं। और यहाँ पर 300 अरबी घोड़े, अरवतान का मतलब संस्कृत की कोई भी डिक्शनरी आप उठा कर देखे, अरवतान का मतलब होता है अरबी घोड़े, 300 अरबी घोड़े देगा। ये तो आपके मतलब की किताब बता रही है, भारत के अंदर अरबी घोड़ा आके क्या करे। मेरे प्यारे हिंदू भाइयों, हम आपको बड़े प्रेम से बड़े प्यार से इस्लाम की शीतल छाया की दावत देते हैं। हम उस नदी की तरफ आपको बुलाते हैं जो नदी गरीबों के मसीहा बनकर आए थे। अभी 1 मई की तारीख जब दुनिया में आई तो सारी दुनिया ने मजदूर दिवस मनाया, सारी दुनिया में लेबर डे मनाया गया। अखबारों के ऊपर बड़े बड़े एडवर्टीजमेंट आए, बड़े बड़े प्रचार आए कि मजदूरों का ख्याल रखा जाए, मजदूरों को उनका अधिकार दिया जाए। ओ मजदूरों को उनका हक देने वालों, आओ मैं तुम्हें बताऊं कि 1400 साल पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह ने गरीबों को मजदूरों को क्या हक दिया था। अल्लाह के नबी ने फरमाया, आतुला जी आज रहू तबला अन्य जिस पारा को, मजदूर का पसीना सूखने के पहले उसकी मजदूरी दे दो। मजदूर के ऊपर कभी जरूरत से ज्यादा बोझ न डालो, उनको भी अपने जैसा इंसान समझो। उनकी मेहनत हो जाए, मजदूरी हो जाए तो उनकी मजदूरी से बढ़कर उसको दे दिया करो। आज मजदूरों के हुकूक की लोग बात करते हैं, मेरे प्यारे हिंदू भाइयों, 1400 साल पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह गरीबों और मजदूरों के मसीहा बनकर आए। इसीलिए आपके मजहब की किताब कहती है, अज्ञान हेतु तमोह मदांधकार नाशम विधायम हित हो तयते विवेक। अज्ञान का, जहालत का, लाइलमी का खात्मा करने के लिए और दुनिया से अंधेरा मिटाने के लिए, दुनिया से तारीकी मिटाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला मोहम्मद रसूलुल्लाह को भेजेगा। विधायम हित हो तयते, वो दुनिया को ऐसी शरीयत देंगे जिसमें सबका हित होगा, सबकी भलाई होगी। नहीं साहब, आपकी शरीयत में तो 3 तलाक और हलाला जैसी गंदी चीजें हैं, आपकी शरीयत को गलत। आज हमारा एक हिंदू भाई हम पर एतराज करेगा। मेरे प्यारे हिंदू भाइयों, हमारी शरीयत में कहीं भी 3 तलाक देने का जो तरीका समाज के अंदर आया है, ये तरीका कहीं भी देने का हुक्म नहीं दिया गया है। हलाला के नाम से जो चीज आज समाज में चल रही है, हमारी शरीयत में हलाला नाम की कोई चीज नहीं है। अल्लाह ताला ने हमारे नबी को जो शरीयत दी है, वो शरीयत सबका हित करती है, सबका भला करती है। आज अगर मुसलमान अपनी औरतों को 3 तलाक देकर उनके ऊपर अत्याचार कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं, तो ये मुसलमानों की अपनी गलती, इसमें शरीयत का कोई दोष नहीं है। और हम अपनी भारत सरकार से ये कहना चाहते हैं कि हमारे मुसलमानों के अंदर अगर कोई गलत काम पाया जाता है, अगर तलाक के जरिए आज मुसलमानों की औरतों पर अत्याचार हो रहा है, तो ये हमारा अंदरूनी मामला है। हम इसकी बैठ कर चर्चा करेंगे, हम इस पर एक दूसरे से गौर करेंगे और तलाक के गलत तरीके को जड़ से उखाड़ कर फेंकेंगे। लेकिन अये भारत सरकार के लोगों, हम आपसे ये कहना चाहेंगे कि हम आपको इसकी परमिशन नहीं दे सकते कि आप हमारी शरीयत के मामले में हस्तक्षेप करें, आप हमारी शरीयत के मामले में दखल अंदाजी करें। इसलिए कि हमारी ये शरीयत अल्लाह ताला ने उतारी है और इस शरीयत में दुनिया में किसी को दखल देने का कोई राइट नहीं है। ये तो आपके मजहब की किताब भी बता रही है। विधायम हित हो तयते, अल्लाह अपने आखिरी नबी को ऐसी विधि देगा, ऐसी शरीयत देगा जो सबका हित करेगी। और अगर आपको मुसलमान औरतों से बहुत ज्यादा हमदर्दी है, तो दिल्ली की अखलाक, दिल्ली के अंदर दादरी के अंदर अखलाक को मारा गया था, तो अखलाक की माँ और अखलाक की बेटी भी जो एक औरत थी, उस औरत के आंसू कौन पोछेगा। दिल्ली के अंदर मजीद नाम के एक लड़का साहब हो गया,
महीनों गुजर गया जब उस लड़के का पता नहीं चला, उसकी माँ के आंसू रोते रोते सूख चुके हैं, आज उसकी माँ को कौन इंसाफ दिलाएगा। ओ मुसलमान औरतों के हुकूक की बात करने वालों, गुजरात के अंदर जिन औरतों के पेट से बच्चों को निकाल निकाल के मेजों पर गिराया गया था, जिन औरतों के साथ बलात्कार किया गया था, जिनके बच्चों को यतीम किया गया था, जिनके बापों को मारा गया था, जिनको बेबाप और जिनके बच्चों को यतीम किया गया था, क्या उन औरतों के अधिकार की बात सुनने नहीं आती है? तुमने तीन तलाक का नाम लेकर आज नफरत का माहौल पैदा करने की कोशिश की है। मेरे प्यारे हिंदू भाइयों, इस्लाम अल्लाह तबारक व तआला का दीन है, इस्लाम मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन नहीं है। मोहम्मद रसूलुल्लाह को अल्लाह के रसूल है, शरीयत अल्लाह की बनाई हुई है, ये सारी कायनात के मालिक की बनाई हुई है। इस शरीयत के अंदर कोई चेंजिंग और कोई परिवर्तन करने का किसी को कोई राइट नहीं है। आपके मजहब की किताब बता रही है कि अल्लाह अपने आखिरी नबी को 300 अरबी घोड़े देगा, 300 अरबी घोड़े। बद्र का मैदान है, एक तरफ 313 मुसलमान है और सामने 1000 का लश्कर है, 1000 सारे के सारे लड़ने वाले जवान हट्टे कट्टे, 313 में बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, जवान भी हैं, किसी के पास तलवार है, किसी के पास नहीं है, किसी के पास घोड़ा है, किसी के पास नहीं है। ये इस्लाम और कुफ्र की पहली लड़ाई। अल्लाह के प्यारे नबी मुस्लिम शरीफ के अल्फाज में बद्र के मैदान में अपने परवरदिगार के सामने हाथ फैलाए दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा इन तुहलिक हाज़िहि असाबत ला तुबद फिल अर्ज़ी। अय अल्लाह, अगर ये मुट्ठी भर तेरे मांगने वाले, तेरे नबी का कलमा पढ़ने वाले, तेरी तौहीद का इकरार करने वाले अगर हलाक कर दिए गए, तो अय अल्लाह फिर रूए जमीन पर तेरा नाम लेने वाला, तेरे आगे सजदा करने वाला कोई नहीं होगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह अपने रब के सामने रोए जा रहे हैं, गिड़गिड़ाए जा रहे हैं। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आते हैं और अल्लाह के नबी को दिलासा देते हैं, तसल्ली देते हैं, आए अल्लाह के नबी बस कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला आपको मायूस नहीं करेगा, अल्लाह ताला आपकी दुआओं को रद्द नहीं करेगा। मेरे प्यारे हिंदू भाइयों और मेरे प्यारे मुसलमान साथियों, अल्लाह ताला ने 313 के लश्कर को 1000 पर विजय अता फरमाई, जीत अता फरमाई। उन्हीं 313 की तरफ इशारा किया जा रहा है कि अल्लाह अपने आखिरी नबी को 300 अरबी घोड़े देगा। और आखिरी चीज जो इस मंत्र के अंदर बयान की गई, सहस्त्रा दश गुणाम, और अल्लाह अपने आखिरी नबी को 10,000 गाय देगा, यानी गाय की तरह सीधे साधे 10,000 सहाबा देगा। फतेह मक्का का मौका याद कीजिए, अल्लाह के प्यारे नबी 10 साल के बाद मक्का में दाखिल हो रहे हैं, मक्का के अंदर 10,000 सहाबे किराम को लेकर आप दाखिल हो रहे हैं। सबके पास तलवार है लेकिन तलवार म्यान के अंदर है, किसी सहाबी ने भी तलवार निकाल के किसी के ऊपर भी हमला नहीं किया। अल्लाह के नबी खाने काबा के अंदर जितने भूत रखे थे सबको निकाल के खाने काबा की सफाई करते हैं और खाने काबा के अंदर दो रकात नमाज पढ़ते हैं और खाने काबा के बाहर निकलकर दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं, सामने मक्का वाले लाइन से खड़े हैं, ये वही मक्का वाले हैं जिन्होंने मेरे नबी के साथ दुश्मनी की थी, जिन्होंने मेरे नबी को तकलीफ पहुंचाने का कोई मौका नहीं छोड़ा था, जिन्होंने मेरे नबी के ऊपर नमाज की हालत में गंदगी डाली थी, जिन्होंने मेरे नबी की बेटी हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के कत्ल करने में और उनके इंतकाल में रोल अदा किया था। कौन सी ऐसी तकलीफ थी जो इन मक्का वालों ने मेरे नबी को नहीं दी थी, मेरे नबी को वतन से निकाला था, आज सब लाइन से खड़े हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सवाल करते हैं, ओ मक्का वालों बताओ तो सही, आज तुम्हें मुझसे क्या उम्मीद है, आज मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करूं? मक्का वाले जवाब देते हैं, अपुन करीम वब्न करीम, अय मोहम्मद रसूलुल्लाह आप तो अच्छे इंसान हैं, आप तो नेक भाई हैं और नेक बाप की औलाद हैं, आपसे अच्छी उम्मीद है। जब ठीक ही बिल्ली बन गए हैं तो कह रहे हैं अच्छे बाप की अच्छी औलाद हैं, लेकिन मेरे नबी का अखलाक देखो, मेरे नबी का किरदार देखो, मेरे प्यारे साथियों,
पूरी दुनिया का इतिहास उठा लो, अपने जानी दुश्मनों को किसी भी तरीके से माफ नहीं किया है अल्लाह के नबी ने, उन खून के दुश्मनों को जो सारे के सारे आज बेयारों मददगार लाचार और मजबूर खड़े हैं। अल्लाह के नबी एक जुबान में कहते हैं, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, जाओ मक्का वालों, आज मोहम्मद रसूलुल्लाह तुमसे बदला नहीं लेंगे, तुमसे इंतकाम नहीं लेंगे, जाओ तुम सबको सब मैं माफ करता हूँ। मेरे प्यारे भाइयों, ये मेरे नबी का अखलाक था, ये मेरे नबी का कैरेक्टर था। शायर ने बड़ी सच्ची बात कही है, मारा भी तो अखलाक की तलवार से मारा, जालिम से लिया जुल्म का बदला न किसी वक्त, मारा भी तो अखलाक की तलवार से मारा। 10,000 सहाबा नबी के साथ हैं, मगर क्या मजाल है कि किसी ने तलवार निकाली हो, ये दायर की तरह सीधे साधे लोग हैं। नबी ने जैसा हुक्म दिया उसका पालन करने वाले हैं। उन्हीं 10,000 सहाबा को 10,000 गाय कहा गया। तो मोहब्बत रसूल अगर आपको अपने दिल में पैदा करनी है तो अल्लाह ने कसौटी बताई है कि 8 चीजों का अल्लाह ने नाम लिया कि इनसे बढ़कर तुम्हारे दिल में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत। और ये मोहब्बत कैसी थी, सहाबा ने करके दिखाई। उन्होंने अपने माल से, अपनी औलाद से, अपने बाल बच्चों से, अपने घर बार से तमाम चीजों को कुर्बान करके उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत। मोहब्बत रसूल का दूसरा तकाजा, कलमा पढ़ते हैं हम और आप, कलमा क्या पढ़ते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। कलमा तो सब पढ़ते हैं, कलमे का मतलब क्या हुआ, आइए कलमे का मतलब समझ लीजिए। मोहब्बत रसूल का दूसरा तकाजा, कलमे का जो मतलब है उसको माना जाए, कलमे के मतलब पर अमल किया जाए। कलमे का मतलब क्या है, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जैसे ही आपने ये कलमा पढ़ा, आपने ये मान लिया कि अल्लाह के रसूल हैं और जो भी कहेंगे वो सच है, आपकी किसी बात में कोई संदेह नहीं है, कोई शक नहीं है, नबी अकरम ने जो भी कहा है वो बिल्कुल बराबर और सही है, ये कलमे का पहला तकाजा है। जैसे ही आपने कलमा पढ़ा, आप पाबंद हो गए कि रसूल जो देंगे वो लेना पड़ेगा, रसूल जिससे मना करेंगे रुकना पड़ेगा। वमा आताकुम रसूल फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, रसूल जो देंगे लेना है, रसूल जिससे मना करेंगे रुकना है, ये कलमे का दूसरा तकाजा। और कलमे का तीसरा तकाजा ये है कि जब हमने अल्लाह के प्यारे रसूल को अल्लाह का रसूल माना है तो हमें इहतराम तजीम और मकान भी अपने रसूल का समझना है। हम अपने नबी को किसी आम इंसान की तरह, आम लोगों की तरह अपने नबी के साथ समझते हैं। तो मोहब्बत रसूल का ये दूसरा तकाजा है मेरे साथ, इस कलमे का मतलब समझा जाए और उसके ऊपर अमल किया जाए, नबी अकरम की इत्तेबा की जाए, आपके लक्ष्य कदम पर चला जाए। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 31 के अंदर, आयत नंबर 31 के अंदर फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, ऐ मेरे नबी आप ऐलान कर दीजिए, अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत का दावा करते हो। बहुत सारे लोग बोलते हैं औलिया किराम को ये लोग नहीं मानते, पहले ये समझो अल्लाह को वली कहते किसको, नंगा धड़ंगा घूम रहा है एक आदमी, न नमाज से मतलब न रोजे से मतलब, गंदा घूमता रहता है, मर गया तो अल्लाह का वली बन गया। अल्लाह का वली किसको कहते, कुरान जवाब देता है, अला इन औलिया अल्लाह ही ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, अल्लाह के वली वो लोग हैं कि कयामत के दिन में उनको कोई डर होगा न गम होगा। आगे अल्लाह ने अगली आयत में बताया अल्लाह का वली कौन है, फरमाया अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, जो ईमान वाला है, जिसके दिल में ईमान मौजूद है और जिसके दिल में तक्वा मौजूद है, वो अल्लाह का वली है। कोई करिश्मा दिखा रहा है, कोई करतब दिखा रहा है, तो इसका ये मतलब नहीं कि वो अल्लाह का वली। इसीलिए इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे,
कि अगर तुम किसी को हवा में उड़ते हुए देखो और किसी को पानी में चलते हुए देखो तो धोखा मत खाओ, वरना का वली नहीं है। जब तक के लिए प्रूफ न हो जाए कि उसकी जिंदगी अल्लाह के नबी के तरीके के मुताबिक नहीं गुजर रही है, वो नबी की इत्तेबा करने वाला, नबी की पैरवी करने वाला नहीं है। मेरे प्यारे भाई, हम तमाम औलियाए किराम को मानते हैं, हम औलिया अल्लाह को मानते हैं, हम औलिया अल्लाह से नहीं मानते, ये अकीदा याद रखिए। हम अल्लाह के वलियों को मानते हैं, उनको अल्लाह का नेक बंदा मानते हैं, लेकिन उनसे मानते नहीं हैं। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, आज वलियों की कब्रों के ऊपर जो कुछ हो रहा है, मुझे अल्लाह के नबी की बस एक हदीस याद आती है, वो मंजर देख कर मैं बयान नहीं कर सकता कि कितनी तकलीफ होती। आज एक मुसलमान जो नमाज में दावा करता है इबादत करता हूँ तो तेरी करता हूँ, मदद मांगता हूँ, वही मुसलमान आज अपनी पेशानी को कहाँ कहाँ जीता है। उसका ईमान इतना कमजोर है कि वो अपनी पेशानी को जो सिर्फ अल्लाह के सामने झुकनी चाहिए थी, आज कहाँ कहाँ जुटा रहा है, किससे किससे आगे वहां फैला रहा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, तिर्मिज़ी की रिवायत है, कयामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक मेरी उम्मत के अंदर कुछ लोग ऐसे पैदा नहीं हो जाएंगे जो मुशरिकों के साथ मिल जाएंगे, वो मुशरिकों के जैसा अमल करेंगे, वह हत्ता याबुदुल औसान, वो बुतों की परस्तिश करेंगे, वो गैरुल्लाह के आगे हाथ फैलाएंगे, वो पत्थरों के आगे और जानवरों तक की आस्तबरें और मजारे बना के उनके आगे मुरादे मांगी जा रही, उनसे मांगा जा रहा है। ये मुसलमान से ईमान गुलबर्गा एक शहर है कर्नाटक के अंदर, मैं तकरीबन एक साल डेढ़ साल पहले वहाँ गया, वहाँ एक बहुत बड़ी दरगाह है, उसका नाम है ख्वाजा बंदा नवाज। ऐसे अजमेर के अंदर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की मजार है, उनको गरीब नवाज कहते हैं। तो कर्नाटक के गुलबर्गा शहर में एक ख्वाजा गुजरे हैं, उनका नाम है बंदा नवाज। उनकी दरगाह के अंदर मैं गया था, तो लोगों ने कहा कि चलिए मौलाना आपको दरगाह की सैर करा दें। अंदर गया तो क्या देखता हूँ, एक ख्वाजा साहब की मजार है, उनके बेटे की मजार है, उनके पोते की मजार है, उनके दादा की मजार है, उनके अब्बा की मजार है, उनके चचा की मजार है, एक जगह छोटी सी मजार। मैंने पूछा ये किसकी मजार है, बोले ख्वाजा साहब की बेटी ने तोता पाला, ये उसी तोते की मजार है। वो तोता हाफिज़े कुरान था और इस तोते की मजार पर जो भी देसी घी चढ़ाएगा और शक्कर चढ़ाएगा तो जो बच्चे आपने देखा होगा कुछ बच्चों के जुबान में लुकनत होती, सुतलाहट होती, जुबान साफ नहीं होती, तो ये अकीदा है कि अगर इस मदार के ऊपर कोई शक्कर और घी चढ़ाएगा तो बच्चे की लुकनत सही हो जाएगी, बच्चे की जुबान सही। ये अकीदा है मुसलमान का। जानवर की और परिंदों की मजारों पर आज सब छुपा है। मेरे प्यारे साथियों, जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उस नबी की तालीम पर भी अमल करो। उस नबी ने हमेशा तौहीद पर रहने का हुक्म दिया है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला को अल्लाह के रसूल के चचाजात भाई है, चचा के रहते हैं, अभी 10 साल की उम्र है, अल्लाह के रसूल के साथ ऊंट के ऊपर सवार है। अल्लाह के नबी कहते हैं, ओ मेरे प्यारे बच्चे, मैं तुझे कुछ बातें बता रहा हूँ, इसको गौर से सुन लेना, इसको अपने दिमाग में बिठा लेना। अरे बच्चे, जब भी तू सवाल करना अल्लाह से सवाल करना, वही दस्तान का सस्ताइन बिल्ला, जब भी तू मदद मांगना अल्लाह से मदद मांगना, और याद रख सारी कायनात की ताकतें मिलकर तुझे कोई फायदा पहुंचाना चाहे तो जितना फायदा अल्लाह ने तेरे मुकद्दर में लिखा है उससे बढ़कर तुझे कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते, और सारी कायनात की ताकतें मिलकर तेरा नुकसान करना चाहे तो जितना नुकसान तेरे मुकद्दर में अल्लाह ने लिखा है उससे ज्यादा कोई नुकसान नहीं। ये तो ही तुम्हें अर्ज ये कर रहा था
کہ کلمے کا یہ دوسرا تقاضا یہ ہے کہ ہم اشہد ان محمد رسول اللہ جب بولتے ہیں تو ہم یہ سمجھے کہ ہمارے نبی کا مقام کیا ہے, اور ہمارے نبی کا جب مقام ہم سمجھیں گے تو اتباع کریں گے تو اپنے نبی کی کریں گے. اس لیے کہ اللہ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 کے اندر فرمایا کہ اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو, اگر تم اللہ کا ولی بننا چاہتے ہو تو میرے نبی کی اتباع کرو. محبت رسول کا تیسرا تقاضا, تیسرا تقاضا کیا ہے؟ میں 6 چیزیں بیان کر کے بات ختم کروں گا. یہ تیسری چیز ہے, 3 چیزیں اور بیان کر کے بات ختم کروں گا. محبت رسول کا تیسرا تقاضا یہ ہے میرے پیارے ساتھیوں کہ اپنی زندگی کے تمام اعمال میں اپنے پیارے نبی کو نمونہ بنائیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 21 میں فرمایا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, اے ایمان والو ہم نے تمہیں وہ رسول عطا فرمایا ہے جو ہر چیز میں تمہارے لیے نمونہ ہے. تم اگر ایک بہترین باپ بننا چاہتے ہو تو فاطمہ کے باپ کی زندگی اٹھا کے دیکھ لینا, تمہیں بہترین باپ کا کردار مل جائے گا. تم ایک بہترین شوہر بننا چاہتے ہو تو خدیجہ اور عائشہ کے شوہر کی زندگی کو پڑھ لینا, ایک بہترین شوہر کا کردار تمہیں مل جائے گا. تم اگر ایک بہترین اولاد بننا چاہتے ہو تو آمینہ کے لال کی زندگی پڑھ لینا. تم اگر ایک فوجی جنرل بننا چاہتے ہو تو غزوہ بدر اور غزوہ احد اور غزوہ خندق کی قیادت کرنے والے رسول کی زندگی پڑھ لینا. اس نبی کی زندگی کا کون سا ایسا پہلو ہے جو اللہ نے ہمارے لیے نمونہ نہیں بنایا؟ میرے نوجوان ساتھیوں, میری پیاری ماؤں بہنوں, آج کس کے پیچھے تم بھاگ رہی ہو؟ نوجوان کو دیکھو کانوں میں بالی کہنے ہوتا ہے. بہت سارے لڑکوں ہوں گے اس میں بیٹھے ہوں گے, کان میں بالی پہنے ہیں. بولو ارے یہ کان میں بالی کیوں پہنی ہے؟ اور کبھی کبھی تو عجیب سچویشن ہو جاتی ہے, لمبے لمبے بال اور کان میں بالی لگا کے لڑکا جا رہا ہے, سمجھ میں نہیں آتا کہ جمیل جا رہا ہے کہ جمیلا جا رہا ہے. تو یہ جو لمبے بال اور کانوں میں بالی لگائی ہے پوچھو کہ کیوں پہنے ہو, تو جواب ملتا ہے سلمان خان کی نقل. میرے پیارے بھائیو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لعن اللہ المتشبہین من الرجال بالنساء, عورتوں کی نقل کرنے والے مردوں کے اوپر اللہ کی لعنت. ولعن اللہ المتشبہات من النساء بالرجال, اور مردوں کے جیسا کپڑا پہننے والی, مردوں کے جیسی شکل شباہت بنانے والی, مردوں کے جیسا چال چلن اپنانے والی لڑکیوں اور عورتوں کے اوپر اللہ کی لعنت. آپ دیکھ لیں دونوں چیزیں آج ہمارے سماج میں, لڑکے کان میں بالیاں پہن رہے ہیں, لڑکیاں جیس کی پینٹ پہن کر گھوم رہی ہیں. بے پردگی اور بے حیائی کا جو عالم ہے اسے بیان کرنے سے زبان پر کہیں پر نقاب اور برقع کا استعمال ہے تو نقاب اور برقع بھی ایسا ہو گیا ہے کہ اب اس کے اوپر ایک اور نقاب کی ضرورت ہے, اس پردے کو ایک اور پردے کی ضرورت ہے. میری پیاری ماؤں بہنوں, باتیں آپ کے متعلق بھی کچھ کہنی تھی. جی چاہتا ہے ایک حدیث آپ کے سامنے بیان کر دوں. اللہ کے نبی نے بے حیائی والے کپڑے پہننے, اور ایسے کپڑے کہ جو کپڑے پہن کر عورتوں کا پورا جسم نظر آ رہا ہے, اور کپڑے پہننے کا کوئی مطلب نہیں ہے, ایسے کپڑے پہننے والی عورتوں کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی نے کیا فرمایا تھا؟ مسلم شریف کی وہ حدیث اپنے سامنے رکھیے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جہنمی لوگوں میں ایسی عورتیں بھی شامل ہوگی, وَنِسَاءٌ قَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ مُمِيلَاتٌ مَائِلَاتٌ, جو کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوگی. اللہ کے نبی نے دو لفظ استعمال کیا ہے اور دنیا کا پورا فیشن اس لفظ کے اندر آ گیا ہے. کپڑا ایسا ہوگا کہ کپڑا پہن کر بھی عورتیں ننگی ہوگی, اور آگے اللہ کے نبی نے فرمایا مُمِيلَاتٌ, وہ عورتیں ایسا کپڑا اس لیے پہنے گی تاکہ سماج کے اندر جو لاش اور بدماش قسم کے لچی اور لپنگے قسم کے لوگ ہیں, لڑکے ہیں مرد ہیں, ان کی توجہ اپنی طرف کھینچے, وہ ان کی طرف دیکھیں, ان کی توجہ اپنی طرف کھینچنے کے لیے وہ عورتیں ایسا کپڑا پہنے گی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں مائلات, ان کی چال کے اندر بھی,
फाहिशा और बेहया औरतों की तरह उनकी चाल होगी। आपने फरमाया ला यदखुलुल जन्नत, ऐसी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी। और जन्नत में जाना बहुत दूर की बात है। नबी अकरम ने फरमाया वला यजिद नहीं हा, ऐसी औरतें जन्नत की खुशबू नहीं पाएंगी। शौहर दुबई में काम कर रहा है, औरत घर में अकेली है, देवर रहता है। अब देवर के साथ हंसी मजाक उल्टी सीधी बातें हो, क्यों साहब देवर आपके लिए हलाल है क्या? देवर भाभी के बीच में इतनी बेतकल्लुफी बहुत खतरनाक है मेरे प्यारे साहब। हमारी शरीयत वो शरीयत है जिसमें जिनाकारी ही नहीं, जिनाकारी के करीब ले जाने वाली ही तमाम चीजों से होता है। हमारा इस्लाम, हमारी शरीयत तो वो शरीयत है कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जब बच्चा या बच्ची 10 साल का हो जाए तो उनके बिस्तर अलग कर दो। 10 साल का लड़का अभी जवान नहीं हुआ है, 10 साल की लड़की अभी जवान नहीं हुई है, अभी जवानी की दहलीज पर है, अभी जवान होने वाला है। इस्लाम वो दीन है, कहता है अभी तो उसके जहन की सफाई करना शुरू करो, बिस्तर अलग करो। यही नहीं, नबी अकरम फरमाते हैं कि दो मर्द एक चादर में न सोए, दो लड़कियां एक चादर में न सोए। यही नहीं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि औरत बगैर महरम के घर से न निकले, सफर न करे। क्यों भी इस्लाम में ये तालीमात? इसीलिए ताकि समाज के अंदर जिनाकारी का कोई रास्ता न निकले। मेरी प्यारी माओ बहनों, हज करना बहुत बड़ी इबादत है, हज बैतुल्लाह इस्लाम का पांचवा रुकन है, मगर औरत के साथ अगर कोई महरम रिश्तेदार नहीं है, उसका शौहर नहीं, उसका बाप नहीं, उसका दामाद नहीं, उसका भाई नहीं है, उसका भांजा नहीं, उसका भतीजा नहीं, अगर औरत के साथ कोई महरम रिश्तेदार नहीं है, हमारे उलमा बैठे पूछिए क्या, करोड़पति होने के बावजूद वो औरत हज नहीं कर सकती, उमरा नहीं कर सकती। ये हमारी शरीयत है। देवर भाभी नहीं, एक दूसरे के लिए ना महरम। अल्लाह के प्यारे नबी साहब इकराम से कहते हैं, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, इय्याकुम वद्दुखूल अलन निसा, ऐ मेरे सहाबा तुम गैर महरम पराई औरतों के पास तन्हाई में न जाया करो। सहाबा ने पूछा अफराई तलहमुहा या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी, क्या देवर भी अपनी भाभी के पास अकेले और तन्हाई में नहीं जा सकता? क्या चीजा अपनी ताली से तन्हाई में नहीं मिल सकता? अल्लाह के नबी ने फरमाया अलहम व अल मौत, केवल तो अपनी भाभी के लिए मौत है, मौत जीजा को अपनी ताली के लिए मौत है। ये वो रिश्ते हैं कि जिसमें करीब आते आते सब एक दूसरे के साथ इंसान गलत हरकतों में पड़ जाता है। इंसान से नहीं मौली साहब, हम तो अपनी भाभी को मां समझते, मैं तो अपने जीजा को बड़ा भाई मानती हूँ। आपके मान लेने से आपकी भाभी आपकी मां नहीं बन गई, आपके मान लेने से आपके जीजा आपके बहनोई जो है आपके भाई नहीं। सुन लीजिए, बहुत भरोसा करते हैं आप अपने देवर को भाभी के ऊपर भरोसा है, भाभी को देवर के ऊपर भरोसा है, जीजा को ताली के ऊपर भरोसा है, भाभी को जीजा के ऊपर भरोसा है, मगर शैतान के ऊपर किसको भरोसा? अल्लाह के नबी फरमाते हैं मा खला रजुलुन बिमरातिन इल्ला वसारिसुहुम शैतान, जब कोई मर्द किसी औरत के साथ तन्हाई में मिलता है तो वो दोनों अकेले नहीं होते, वहाँ पे तीसरा भी होता है। तीसरा कौन होता है? शैतान होता है। शैतान चक्कर में लगा रहता है कि किस तरीके से दोनों से गलत काम करवा रहे। मेरी प्यारी माँ बहनों, इस बेहयाई के सैलाब को रोकना आपकी जिम्मेदारी। आप आयशा की और खदीजा की मानने वाली औरतें, आप ज़ैनब की बेटी हैं, आप फातिमा की वरासत आपके पास है, आपने उन औरतों की तारीफ पढ़ी है, उन्होंने अपनी अपने ईमान और अपनी इज्जत व आबरू की कैसी हिफाजत। आप गौर कीजिए, मर्द से कहा गया कि जब तक तेरे कान में अजान की आवाज पड़ रही है तुझे मस्जिद में आना है नमाज पढ़ने को, लेकिन औरत से क्या कहा गया कि मस्जिद में आ सकती है
लेकिन नमाज घर में ही बेहतर है उसके लिए। और घर के अंदर जो सबसे किनारे सबसे कोने में जो कमरा है वो कमरा और वो कोठरी में वो नमाज पढ़े सबसे बेहतर और अच्छे। यही नहीं बल्कि अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई औरत घर से नमाज पढ़ने के लिए निकलती है, चाहे वो जुमा की नमाज हो चाहे वो पांच वक्त नमाज हो, अगर नमाज पढ़ने के लिए या रमजान में तरावी पढ़ने के लिए औरत घर से निकलती है और अपने बदन पर खुशबू लगाकर निकलती है तो अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि जब तक वो औरत गुस्ल न कर दे, वो नहा ले, वो अपने बदन से खुशबू का असर खत्म न कर दे, तब तक उसकी नमाज कबूल नहीं होगी। नबी अकरम ने सिर्फ खुशबू लगाकर निकलने से मना किया था। आज तो जो हालात है मेरे प्यारे भाइयों, बयान करने के लायक अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए, हमारी माओ बहनों की हिफाजत फरमाए। तो मोहब्बत रसूल का ये तीसरा तकाजा ये है मेरे प्यारे भाइयों कि अगर हम अपने रसूल से मोहब्बत करते हैं तो अपने रसूल को नमूना बनाए, उसवा बनाए, लिबास के अंदर भी, शक्ल सूरत के अंदर भी, अखलाक के अंदर भी, किरदार के अंदर भी। नबी का नाम आने पर अंगूठा चूम लेना आसान काम है, लेकिन नबी को उसवा बनाना, नबी को नमूना बनाना अपने अमल में, अपने लिबास में, अपनी शक्ल सूरत में, ये आसान काम नहीं है। कितने नौजवान हमारे ऐसे हैं बेचारे पांच टाइम के नमाजी भी हैं, अच्छे हैं, नेक हैं, दिलदार हैं, लेकिन दाढ़ी नहीं रखते। दाढ़ी रख लेंगे तो सबसे पहले उनकी अम्मा बोलेगी, अरे तू मौलवी हो गया क्या, तू हाफिज हो गया, तुमने दाढ़ी रख लिया है। आज माँ अपने बच्चे को दाढ़ी रखने पर टोकती है, शौहर को बीवी टोकती है, आज दाढ़ी से इतनी नफरत हो गई है। मेरे भाइयों, गुरु नानक का मानने वाला हमारा एक सिख भाई आज हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर बन जाता है तो भी उसके चेहरे की दाढ़ी खत्म नहीं होती, उसके सर से पगड़ी नहीं उतरती। क्या हम इतने गहरे गुजरे हो गए कि हमें अपने रसूल से इतनी भी मोहब्बत नहीं कि आज अपने चेहरों को अपने रसूल की सुन्नत से सजाए। हम कभी दुनिया से डरते हैं, कभी फैशन के पीछे भागते हैं, कभी इनके पीछे कभी उनके पीछे भागते हैं, नहीं। अगर मोहब्बत है रसूल से तो आओ यहाँ से ये इरादा लेकर उठो, ये अज़्म लेकर उठो, ये हौसला लेकर उठो कि अपनी जिंदगी को नबी अकरम के उसवे हसना की रोशनी में गुजारेंगे, चेहरे को भी नबी के जैसा बनाएंगे, कपड़े को भी कचरे के ऊपर रखेंगे। और सहाबा को देखो मेरे प्यारे भाइयों, सहाबा के जमाने में रात रात भर तकबीर नहीं होती थी, अल्लाह के रसूल एक जुमला सहाबा सुन लेते थे, उनकी इस्लाह हो जाती थी। अल्लाह के रसूल के एक सहाबी थे हजरत खुरैम असदी रजी अल्लाह तआला, अबू दाऊद किताबुल लिबास की रिवायत है। खुरैम असदी बहुत अच्छे सहाबी थे, बहुत खूबसूरत थे, थोड़ा लंबा लंबा बाल होते थे और कपड़ा कहने के नीचे रहता। अल्लाह के रसूल ने एक मरतबा अपने सहाबा से कहा, खुरैम बड़े अच्छे आदमी, बड़े नेक आदमी, मगर बाल थोड़ा सा लंबा रखते हैं और कपड़ा टकने के नीचे रहता है, अगर ये दो ऐब खत्म हो जाए उनके अंदर से तो बहुत अच्छे आदमी। हदीस के अल्फाज है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जुमले हजरत खुरैम असदी तक पहुँचते हैं। उनको पता चलता है कि अल्लाह के रसूल ने मेरे बारे में ये कहा है। देर नहीं करते, कैंची उठाते हैं, बाल अपना छोटा करते हैं और कैंची उठाकर अपने पायजामे को लुंगी के कटने के ऊपर कर लेते हैं। सहाबे किराम लंबी लंबी तकरीरें नहीं सुनते थे, लेकिन एक जुमला सुनकर अपनी इस्लाह कर लेते थे, एक जुमला। अल्लाह हमें भी अपनी इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों, मोहब्बत रसूल का ये तीसरा तकाजा है कि उसवा बनाए तो अपने नबी को बनाए। मोहब्बत रसूल का चौथा तकाजा, बड़ा इख्तलाफ है आज हमारे बीच में, गली गली नुक्कड़ नुक्कड़ चौराहे चौराहे कुफ्र की मशीनें लगी है, फला काफिर है, फला काफिर है, फला काफिर, फला की तकरीर मत सुनना, वो दूसरे मसलक का है, उन लोगों से ईमान चला जाए। कितने तो ऐसे हैं कि फला मसलक का आदमी मर गया तो उसकी जनाजे की नमाज मत पढ़ना वरना तुम काफिर हो जाओगे, तुम्हारा निकाह टूट जाए। इतना इख्तलाफ है मेरे भाइयों। मोहब्बत रसूल का चौथा तकाजा ये है कि इख्तलाफात के अंदर अल्लाह ने इख्तलाफात खत्म करने के लिए एक जज हमें दिया है, और वो जज कौन है, वो सुप्रीम कोर्ट कौन है, वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह
मेरे नबी आपके रब की कसम परवरदिगार की कसम, जब तक तुम्हारे फैसले को ये लोग मान नहीं लेंगे अपने तमाम इख्तिलाफात के अंदर, अपने तमाम झगड़ों के अंदर, जब तक ये तुम्हें अपना जज नहीं मान लेंगे, जब तक ये तुम्हारे फैसले को अपने फैसला नहीं मान लेंगे, अरे मेरे नबी के मोमिन नहीं हो सकते। और नबी का फैसला सिर्फ मानना ही नहीं है, नबी का फैसला आने के बाद महाराजा दिल के अंदर कोई तंगी नहीं होनी चाहिए कि नहीं साहब रसूल की हदीस पढ़ी गई, हाँ हदीस तो सही है लेकिन थोड़ा सोचेंगे गौर करेंगे, नहीं, रसूल का फैसला आने के बाद दिल के अंदर अगर मगर छू चरा की कोई गुंजाइश बाकी न बचे, और यो सल ने मुँह तकलीमा, नबी का फैसला आने के बाद करे रसूल। मेरी प्यारी माँ हो गई, आप गौर कीजिए, एक लड़की के अंदर एक औरत के अंदर मोहब्बत रसूल का और इताअत रसूल का जज्बा देखिए। ये बात आप अपनी आंखों के सामने रखी, मुगीला बिन शोबा रजी अल्लाह तआला अन्हु के रसूल के पास आते ही इब्ने माजा की रिवायत है, आय अल्लाह के नबी में एक अंसारी लड़की से शादी करना चाहता हूँ, निकाह करना चाहता हूँ, मैंने निकाह का पैगाम भेजा है। आपने पूछा है मुगीला क्या तुमने लड़की को देखा है, कहा कि नहीं देखा है। आपने फरमाया जाओ लड़की को देख लो, एक बार लड़की को तुम शादी के पहले देख लो ताकि आगे चलकर ये रिश्ता मोहब्बत के साथ कायम रहे। अल्लाह के नबी ने लड़की को एक बार शादी के पहले देखने की इजाजत दी। हजरत मुगीला रजी अल्लाह तआला ने लड़की के घर पहुंचे, अपने होने वाले ससुराल पहुंचे, लड़की के माँ बाप से मिले और कहा कि मुझे अल्लाह के नबी ने भेजा है, मैं अपनी होने वाली बीवी को एक बार देखना चाहता हूं। लड़की के माँ बाप को बहुत बुरा लगा, हदीस के अल्फाज है पर अन्नहुमा करिहा ज़ालिका, लड़की के माँ बाप ने कहा शादी नहीं हुई निकाली, हमारी लड़की को देखना चाहता है, बुरा लगा। सोचो मेरे भाई कितने बाहया लोग, होने वाला दामाद हमारी बेटी को देखे ये गवारा नहीं है। आज बाप अपनी जवान बेटी को मेकअप करके सजा धजा के फैशनेबल कपड़ा पहना के मेला दिखाने लेके जाता है, घूमने लेके जाता है, मार्केट लेके जाता है, भाई अपनी बहन को दिखा के लेके जाता है, शहर अपनी बीवी को लेकर जाता है, गैरत मर गई, शर्म हया सिंधु पर पानी के दूध बनना चाहिए, हमें आज हमारी गैरत का घना बन कर गया, शर्म हया हमारी भर गई। मेरे भाई लड़की के माँ बाप को बुरा लगा, नहीं हम तुम्हें देखने नहीं गए। लड़की अंदर पर्दे से सुन रही, अपने माँ बाप की बात भी सुनी और हजरत मुगीला की बात। लड़की अंदर पर्दे से कहती है, अरे नौजवान मुझे पता है कि मेरे माँ बाप को ये पसंद नहीं है कि तू मुझे देखे, लेकिन अरे नौजवान अगर तुझे वहाँ कहीं भी अल्लाह के नबी ने भेजा है, तुझे अल्लाह के रसूल ने भेजा है, अगर ये मेरे रसूल का ऑर्डर है, अगर ये मेरे नबी का हुक्म है, तो अरे नौजवान तू मुझे एक बार देख ले, मेरे माँ बाप को पसंद नहीं है लेकिन फिर भी मैं तुझे इजाजत देती हूँ कि तू एक बार मुझे देख ले, क्योंकि मैं अपने नबी का हुक्म तोड़ दूँ, एक बार देख, और अगर तू झूठ बोल रहा है तो मैं अल्लाह की कसम खाकर तुझसे कहती हूँ, अल्लाह का वास्ता देकर कहती हूँ कि तू ऐसा गलत काम मत कर, मैं अभी तेरे निकाह में नहीं आई हूँ, मुझे देखना भी तेरे लिए हलाल है। हजरत मुगीला ने कहा कि नहीं मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मुझे अल्लाह के रसूल ने भेजा है, उन्होंने लड़की को देखा पसंद आई इनका हो गया। मेरे भाइयों इसको कहते हैं मोहब्बत रसूल, इसको कहते हैं इताअत रसूल। इसीलिए अल्लाह ने कुरान के अंदर सूरह नूर के अंदर फरमाया इन्नमा कान कौलुल मोमिनीन इज़ा दुऊ इलल्लाही व रसूलिही लियहकुम बैनहुम अन यकूलू समिअना व अतअना, ईमान वाले के सामने जब अल्लाह और उसके रसूल का फैसला आ जाए तो फिर उसके पास कोई और जवाब नहीं होता, एक ही जवाब होता है हमने सुन लिया और हमने मान लिया। वो मान लिया मोहब्बत रसूल का पांचवा सफा,
हमारे नबी सारे नबियों के इमाम हैं, सारे इमामों के इमाम हैं। दुनिया में आपसे बुजुर्ग, आपसे ऊंचे मकाम का कोई इंसान नहीं, आपकी बात के ऊपर किसी की बात को रखा ही नहीं जा सकता। आप जब तक बाहयात थे, आपके सामने ऊंची आवाज में बात करना भी हराम था। कुरान उठाओ, कुरान के 36वां पारा उठाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदैल्लाही वरसूलिही, ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह के आगे न बढ़ो, तुम रसूल के आगे न बढ़ो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे बढ़ने की कोशिश न करो। वत्तकुल्लाह, और ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह से डरते रहना। इन्नल्लाह समीउन अलीम, अल्लाह सब कुछ सुनने वाला जानने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ईमान वालो तुम नबी की आवाज के ऊपर अपनी आवाज को बुलंद मत करो। नबी की आवाज से तुम्हारी आवाज ऊंची नहीं होनी चाहिए। वला तजहरू लहू बिलकौल कजहरी बाज़िकुम लिबाज़िक, और ऐ ईमान वालो जैसे चिल्ला चिल्ला के दूसरे से बात करते हो, खबरदार मेरे नबी से चिल्ला चिल्ला के बात मत करना। अगर मेरे नबी से तुम चिल्ला चिल्ला के ऊंची आवाज से बात करोगे, अंतह बता अमाल तुम व अंतुम ला तशकुरून, तो तुम्हारी नेकी बर्बाद हो जाएगी, तुम्हारे सारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे। ये है मकाम मुस्तफा, ये है मेरे नबी की अजमत, कि मेरे नबी से ऊंची आवाज में बात करने वाले की नेकियां बर्बाद हो जाएंगी। तो जो मेरे नबी के ऊपर अपनी बात को ऊंचा करे, मेरे नबी के सामने किसी और की बात करे, वो सोच रहे थे उसके ईमान का क्या हाल होने वाला है। साबित बिन ऐस रजी अल्लाह तआला ने सहाबी, जब कुरान की आयत उतरी, वो बेचारे उनकी आवाज कुदरती तौर पर थोड़ी ऊंची थी। कुछ लोग होते ना उनकी आवाज, उनको लाउड स्पीकर की जरूरत नहीं पड़ती, वो जब बोलने लगते तो ऐसा लगता है लाउड स्पीकर में आवाज आ रही, तो उनकी आवाज ऑटोमेटिक कुछ ऊंची थी। जब कुरान की ये आयत नाज़िल हुई तो डर गए, अरे नेकी बर्बाद हो जाएगी, कौन सी नेकी बर्बाद करे। बेचारे घर में जाके बैठ गए, कई हफ्ते गुजर गए, अल्लाह के रसूल के पास नहीं आ रहे। अल्लाह के रसूल ने अपने सहाबा से साबित नहीं नजर आ रहे, बीमार है क्या? सहाबा ने कहा हाँ अल्लाह के नबी, हम लोगों ने भी देखा कई दिन से नजर नहीं आ रहे। अल्लाह के प्यारे नबी अल्लाह अपने हर सहाबी का ख्याल रखते थे, उनके घर जाते थे, उनकी हाल चाल में गए। हजरत साबित के घर, क्या बात है साबित, आजकल हमारे पास नहीं आ रहे हो? कहा अल्लाह के नबी, आप तो जानते हैं कि मेरी आवाज बहुत ऊंची है। कुरान करीम के अंदर आयत नाज़िल होगी, अल्लाह ने फरमाया कि अगर तुम अपने नबी से ऊंची आवाज में बात करोगे, अंतह बता अमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून, तुम्हारी नेकियां बर्बाद हो जाएंगी। ऐ अल्लाह के नबी, मैं आपके सामने आऊंगा, मैं कुछ बोलूंगा तो मेरी आवाज तो ऑटोमेटिक आपकी आवाज से ऊंची हो जाएगी। ऐ अल्लाह के नबी, मुझे अपनी नेकियों से बर्बाद नहीं करना है। कहा कि नहीं मेरे सहाबी, ऐसी बात नहीं है, तुम्हारे लिए मसला अलग है, तुम्हारी मजबूरी है, तुम्हारी आवाज ऊंची है। मेरे भाइयों, नबी की जिंदगी में, नबी की हयात में, नबी की जात के आगे अपनी आवाज को ऊंचा करना हराम था। नबी की वफात के बाद नबी की बात के आगे किसी की बात को ऊंचा करना हराम। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े इमाम गुजरे, चार इमाम बहुत मशहूर हैं, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफी और इमाम अहमद इब्न हंबल। हम इन चारों के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह इन सब के ऊपर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाए। ये हमारे इमाम हैं, ये बुज़ुर्गान दीन हैं, ये उम्मत के मुस्तहिदीन हैं। मगर इन्होंने क्या मैसेज दिया था, तो उसको अपने सामने रखा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक आदमी आता है, इमाम साहब एक मसला पूछना चाहता हूँ, बोले पूछो। वो मसला पूछता है, इमाम साहब उसके मसले के जवाब में अल्लाह के रसूल की हदीस सुना देते हैं। हदीस सुनने के बाद वो आदमी कहता है, इमाम साहब ये तो हदीस हो गई, आपकी राय क्या है? ठीक है,
हदीस आपने पढ़ ली, मैंने हदीस सुन ली, अब आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपकी राय क्या है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का चेहरा गुस्से से लाल हो गया, बोले क्या तू मुझे ईसाई समझता है, क्या तू मेरे गले में जनेऊ देख रहा है, क्या मैं तुझे कोई पंडित नजर आ रहा हूँ, क्या मैं तुझे कोई यहूदी नजर आ रहा हूँ। अरे मैं तुझसे कह रहा हूँ कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मैं हदीसे रसूल पढ़ रहा हूँ, और तू कह रहा है कि मेरी राय क्या है। अरे जिस दिन अल्लाह के रसूल की हदीस के सामने मैं अपनी राय बयान करूँ, वो दिन आने के पहले ये जमीन झट जाए और ये आसमान मेरे ऊपर। ये है मोहब्बत रसूल, इमरान भी होता है रजी अल्लाह ताला अन्हु, सहाबी रसूल है, हदीस बयान करते हैं कि मैंने अल्लाह के प्यारे रसूल से सुना है कि अल हया व खैरुन कुल्लुहु, शर्म और हया के अंदर बड़ी भलाई है, शर्म और हया के अंदर हमेशा फायदा ही फायदा, भलाई ही भलाई है। वही पर एक आदमी खड़ा हो गया, बोला लेकिन मैंने कहीं कहीं पढ़ा है कि शर्म और हया अच्छी चीज है लेकिन उससे कमजोरी भी आती है। इमरान बिन हुसैन का चेहरा गुस्से से लाल हो गया, बोले मैं रसूल की हदीस पढ़ रहा हूँ, अल्लाह के नबी ने कहा कि शर्मो हया कभी बेकार नहीं होती, शर्मो हया अच्छी चीज है, और तू कह रहा है कि उससे कमजोरी आती है। ये सहाबा का मिजाज था मेरे साथियों कि नबी की हदीस आने के बाद, नबी का फरमान आने के बाद, वो किसी की बात को रसूल की बात से ऊंचा नहीं रखते थे, इसलिए कि मेरे नबी का मकाम ये है, मेरे नबी की अजमत ये है, मेरे नबी की शान ये है कि मेरे नबी के सामने कोई दूसरे रसूल की, कोई दूसरे नबी की बात ही नहीं कर सकती, उम्मती की बात ही है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर मूसा अलैहिस्सलाम भी जिंदा होते तो उन्हें भी मेरी ही बात मानते। मोहब्बत रसूल का छठा और आखिरी तकाजा जिसको बयान करके मैं अपनी बात खत्म करूंगा कि हमें अपने रसूल से मोहब्बत अगर है तो उसका तकाजा ये है कि अपने रसूल के ऊपर कसरत से हम दरूद सलाम करें। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। कुरान कह रहा है कि अल्लाह उसके फरिश्ते नबी के ऊपर, अल्लाह रहमत भेजता है और नबी फरिश्ते रहमत की दुआएं करते हैं। अरे ईमान वालों तुम भी नबी पर सल्लत व सलाम पढ़ो, तो नबी पर दरूद व सलाम पढ़ना ये आपकी मोहब्बत का छठा हक है। आप जितना ज्यादा नबी पर दरूद भेजेंगे उतना आपका फायदा है। दरूद भेजने पर अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जो मेरे ऊपर एक मरतबा दरूद पड़ेगा अल्लाह की सब रहमतें नाज़िल होंगी। हजरत उबैय इब्ने काब रज़ी अल्लाह तआला एक मरतबा अल्लाह के रसूल के पास आए, तिर्मिज़ी की सही रिवायत है, कहने लगे अल्लाह के रसूल मैं जब भी दुआ करता हूँ तो आपके ऊपर बहुत दरूद पढ़ता हूँ, अरे अल्लाह के नबी कितना अपने ऊपर दरूद पढ़ूँ। आपने फरमाया तुम जब भी दुआ करो तो मेरे ऊपर दरूद। कहा अल्लाह के रसूल क्या मैं अपनी दुआ जब भी मांगू तो अपनी दुआ का एक बटा चार हिस्सा आपके ऊपर जरूर पढ़ू। आपने फरमाया पढ़ सकते हो लेकिन और ज्यादा मेरे ऊपर जरूर पढ़ो तो और फायदा है। कहा अल्लाह के रसूल जब मैं दुआ करूँ तो आपके ऊपर अपनी दुआ का आधा टाइम मैं आपके ऊपर जरूर पढ़ू। आपने फरमाया अगर इससे भी ज्यादा पढ़ो तो और फायदा है। कहा अल्लाह के रसूल अपनी दुआ का अगर दो तिहाई हिस्सा मैं आपके ऊपर जरूर पढ़ने में गुजार दूँ तो। आपने फरमाया इससे भी ज्यादा अगर तुम जरूर पढ़ो तो और अच्छा है। कहा अल्लाह के रसूल आज के बाद में जब भी दुआ के लिए हाथ उठाऊंगा आपके ऊपर जरूर पढ़ूंगा। आपने फरमाया अगर ऐसा करोगे इज़न सुफ़ा हम मका वजूद पर संदूका तुम्हारे सारे गम मिट जाएंगे और तुम्हारे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। पता ये चला कि जब भी दुआ के लिए हाथ उठाओ अल्लाह से कुछ भी मांगना हो साथ में अल्लाह के रसूल के ऊपर जरूर भी पढ़ लिया करो, उससे दुआ के कबूल होने की और संभावना और इंसान भी बढ़ जाएगा और अल्लाह ताला बहुत सारी मुसीबतें हमारी टाल देगा, बहुत सारी मुसीबतें हमारी दूर हो जाएंगी। मेरे साथियों मोहब्बत रसूल के तालुक से चल रहे बातें थी, हम अल्लाह से दुआ करते हैं रब्बुल आलमीन हमें अपने रसूल से सच्ची मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए, हमें अपने रसूल की इत्तेबा करने की और पैरवी करने की तौफीक अता फरमाए। हमारे नौजवानों के अंदर खास तौर से जो बिगाड़ है उनके अंदर मोहब्बत रसूल तो मौजूद है लेकिन सुन्नत रसूल की पैरवी का जज्बा है अल्लाह जो नहीं है वो जज्बा को हम सबके अंदर पैदा कर दे। हमारी माओ बहनों को भी अपने अंदर
دین پر چلنے والا بنا دے. اے اللہ شرم و حیا کے تقاضوں پر اور اسلامی پردے کو انہیں اپنانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے معاشرے میں بے حیائی اور بے شرمی جو پنپ رہی ہے, اے اللہ تو اس کو دور کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں ہر برے کام سے, ہر بدکاری سے, ہر برے اور شیطانی کام سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ملک میں اس وقت اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو سازشیں چل رہی ہیں اور جو حالات ہیں, اے اللہ تو مسلمانوں کو عزت اور کمتر عطا فرما, تو مسلمانوں کی مدد اور مدد فرما. اے اللہ تو پوری دنیا میں اسلام اور مسلمانوں کو عزت اور کامرانی عطا فرما. اے اللہ ہمارے ملک کے ماحول کو خراب کرنے کی جو کوششیں ہیں, اے اللہ تو ان کوششوں کو ناکام کر دے اور ہمارے ملک کے بھائی چارے کو سلامت رکھ. اے اللہ تو ہم تمام مسلمانوں کو مل جل کر اپنی شریعت کی دفاع کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیری شریعت کی حفاظت تو ہی کرنے والا ہے, لیکن ہم تیری شریعت پر چلنے والے ہیں. اے اللہ اپنی زندگی کی آخری سانس تک اس شریعت کا ہم سب کو دفاع کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں آپس میں اتحاد و اتفاق کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں ایک دوسرے کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ علماء ربانی دین کی اور دین کی دعوت کا کام کرنے والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہم سب کو قرآن و حدیث پر چلنے والا بنا دے. اے اللہ ہمیں اپنے رسول سے, اپنے رسول کے صحابہ سے, اپنے تمام اولیاء کرام سے سچی محبت کرنے والا بنا دے. اے اللہ ہمیں تمام ائمہ کرام اور بزرگان دین سے محبت کرنے والا بنا دے. اے اللہ کل قیامت کے دن تو ہمیں اٹھانا, تو نبیوں کے ساتھ اٹھانا, صدیقین کے ساتھ اٹھانا, شہداء کے ساتھ اٹھانا, صالحین کے ساتھ اٹھانا. اے اللہ جب تک دنیا میں زندہ رہی اسلام پر زندہ رکھنا اور خاتمہ ہمارا ایمان پر فرما. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. کیا اعلان کر رہے ہیں آپ؟ بول دیجیے کیا بول رہے ہیں. کیا ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ آج کا یہ پروگرام ہمارے جن بھائیوں کی محنت سے اور کوشش سے ہوا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے جہاں پر جمع ہونے کو قبول فرمائے. جو ہماری خواتین, ہمارے بزرگ حضرات, ہمارے بھائی نوجوان ساتھی آئے, اللہ ہم سب کے یہاں پر آنے کو اور ہمارے سننے سنانے کو قبول فرمائے. کہنے اور سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری جائز مرادوں کو پوری فرما دے. اے اللہ اتنے نوجوان آج کے اس پروگرام کو منعقد کرنے میں آگے آگے رہے ہیں, اے اللہ انہیں واقعی اپنے رسول سے سچی محبت کرنے والا بنا دے. اے اللہ ہمیں جو بے نمازی ہیں ان کو نمازی بنا دے, جو قرض دار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی فرما دے, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے, جو انتقال کر چکے ہیں اللہ ان کی بخشش فرما دے, جو باحیات ہیں انہیں ایمان پر زندہ رکھ. اے اللہ ہمارے اپنے دین کے لیے جو چھوٹی موٹی کوششیں بھی ہو رہی ہیں اور دنیا میں وہ کر رہے ہیں, اے اللہ تو ان کوششوں کو قبول فرما. اے اللہ تو اپنے دین کی حفاظت فرما اور دنیا میں ہمیں ایمان پر زندہ رکھ. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. یہ تھے برادران مولانا عبدالغفار صاحب اللہ, جب بھی آپ کے سامنے محبت رسول کے تعلق سے خلاف ہو رہے تھے, اتنا زبردست خطاب آپ نے ابھی سنا.